Hello. Hi everyone, can you hear me? You can just show a thumbs up if you can hear me. Please show a thumbs up if you can hear me. Perfect, perfect. So I think people can hear me, right? So thank you everyone for joining. I thought I'll do a space today and we'll discuss basically what's the how the markets are looking like right now and what we can expect from the market going forward, right? So maybe we'll wait for a couple of more minutes till most people join in and then we can start. In the meantime, I'll take a couple of questions. And then I'll start sort of sharing my thoughts on the market as a whole and what we can expect from the market so market going forward, right? So yeah, let me take a couple of questions before I get started. Yeah, we can take questions from Srinivas Bhai, Keshav Bhai, and Vasant Bhai. And then I'll maybe get started on the space with my thoughts in the market. Yeah. Hi Aditya sir, namaste. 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 Sir, I just wanted to know your views on Midani, which is into the defense space. Like before I answer, right? Why do you like or dislike the stock? Like, what's the rationale that you have? Is the company's No, profits I increasing? do hold stock. Huh. Recent results, were a bit bad, but the company received orders recently. Okay. So I'm in a dilemma whether to hold or book profit. Okay. So I can quickly share my views. Just give me one second. I'm also parallelly opening a laptop. So before I take that question, if there's any other question which I can do, which is a general question, where I don't need to sort of check the data for that company, I can take that before taking this question. और किसी का है क्या कोई क्वेश्चन जो स्टॉक स्पेसिफिक ना रहे थोड़ा नहीं तो मेरे को 2 मिनट दे दीजिए मैं बस लैपटॉप खोल ही रहा हूँ सो देन आई कैन सॉर्ट ऑफ चेक द डेटा फॉर द कंपनी एंड शेयर माई थॉट्स एनी अदर क्वेश्चन वसंत भाई और केशव भाई यू हैव Yeah, Vasant here, हाँ जी Aditya. बोलिए Couple of questions, general श्योर questions. For example, this SKM egg product, right? It राइट gave a very bad result. राइट So राइट generally, the company, these yearly profits are really good, but one-off quarter, one odd bad quarter. How this will affect the stock price in general, in your experience. श्योर सी अकॉर्डिंग टू मी एसकेएम एग वो इज अ साइक्लिकल ओके इट इज डिपेंडेंट ऑन एग्स एंड एग्स आर प्रॉपर साइक्लिकल कमोडिटीज एंड आई थिंक इफ आई लुक एट एसकेएम एग का डेटा राइट आई जस्ट शेयर द डेटा फॉर एसकेएम एग वन सेकेंड जस्ट गिव मी वन सेक सो या सो इफ आई लुक एट एसकेएम एग का डेटा राइट And I'll take the Midhani question shortly as well. My laptop is open now. One second. So if you look at SKMEC numbers, the profit margin of the company has reduced from 23% to 13%, the operating profit margin. Now, OPM reduction is Right, not a good correct. thing because it is characteristic of a proper cyclical, right? See, my problem with cyclicals is No that problem. the first bad result can be the start of multiple bad results, right? So I am typically not a big fan of cyclicals, and basically it is a sort of, according to me, it's sort of a indication that the cycle may have ended. Is it a one-off? I'm not sure, but there is a chance that the cycle may have ended, right? So that's the problem with cyclicals, ki you don't really know what will happen, right? I feel that cycle has ended, but I'm not fully sure, and because it is a proper cyclical, I feel that the next result will again be bad as well. They will post 14-15% margin in the next result also, maybe 10% also. But that is just my guess. I think the super normal profits that they made, right, in the while the cycle was running very well, I think they were one off.
So I think next result should also be somewhere around 13-14% yeah. margin only, or maybe more than that. That is my expectation. Hello. Yeah. I want to know what are the reasons for price of Hentam and Prestonic going down. Sure. So Prestonic, Phantom, I think is a good business. There's nothing wrong with the business. I think in the short run, according to me, markets are random. I hold Phantom as well. I think according to me, the company just raised QIP, right? So till the business actually, and it's a very fairly valued company. At 30, it's a fairly valued company. In the short run, markets can't be predicted. They can go down. According to me, there is no change in the business fundamentals of the company because no results have actually taken place. So according to me, there's no fundamental changes has happened in the business of the company. In the price of the company, as I said, I don't think anyone can predict what happens in the short run. Anyway, there's not any major change in the price of Phantom. Phantom price is consolidating around 450 only. Wo upar niche ghumta rahega jab tak ki next set of results aate nahi hai. So fundamentally, I don't think there's anything wrong with the business. But in terms of price, like I said, I think it is consolidating around 450. Thoda bahut upar niche ghumta rahega. Short run, anyways, no one can predict the price. In case of Prestonic, if I look at the numbers, the stock had given a good rally initially from 132 to whatever, 201. Now that has slightly corrected. If I look at the valuation 1.5, 3 crores. See, valuation-wise, I would say it is fair now. Malab, at 200, the valuation had gone to 50p, right? At 160, it is back to 40p. I think 35-40 is a fair p for this sector. Malab, bigger companies will get higher P's, but it stretched a little bit, and that is why it is slightly correcting. So it's not a big correction again. Again, I don't think there's any change in company fundamentals. This is like normal price correction. 50 pe thoda sa stretch ho gaya that 201 ka price. I think it is just like going back to normal P. If the next is, I think right now it is fairly valued. It was maybe slightly overvalued earlier. Now it is fairly, according to me, fairly valued at this price level. Sir, global education be same. I mean, like, it is also running on the same line, sir. Like, you know, I entered the stock somewhere around 230s, and then it rallied, and then you know, it posted good results, but again the stock is continuously falling. I mean I'm purchasing at dips, but however, like, I'm not sure like whether I should continue purchasing at dips or book profit on that as well. See, for me, the results are good. So according to me, the business is strong. There's nothing wrong with the business. Of course, I can't rate prices, but according to me, there's nothing wrong with the business in case of global education as well. Okay. Do you suggest buying at dips? I will not say anything on buying or selling, but I'll say there's nothing wrong with the business. Price falling is perfectly fine. If there's something wrong with the business, for example, SKMEC, I think there's something can be wrong with the business because of the margin reduction, right? In case of global education, I don't see anything wrong with the business. In case of Phantom, I don't see anything wrong with the business. Price can be erratic. I don't read anything into price. Now, price can fall even without any reason as well, right? Market mein thoda weakness aega, price can fall, right? So yeah. I don't think there's anything wrong with either Phantom or Prestonic or global education. There's something wrong can happen with SKMEC. I do think that the next result will be bad. That is my guess. But other three, I don't see anything bad right now, according to me. Okay. Of course, prices I will not want to comment on, but there's nothing bad with the business based on data that we have. Okay. Question. Thank you very much. And Midhani, I can quickly share this one second, Midhani, right? Sure, sir. See, Midhani, the valuations are premium valuation. It has been given a good P, right? Yeah. And the results have been, I would say, average. In fact, it's a bad result only because the margin reduction has happened. Correct. So, again, I think it's a slightly erratic company. It hasn't really done well in the last 4 years, right? Last 4 years, the profits have been stable. Uh-huh. So, according to me, it's an average business, I would say, not a great one. And okay. That too, slightly overvalued. At 80p, it will be amongst the higher of the sector, right? So, I think bad results, slightly high valuations. With not a lot of future certainty, so I'm not really sure. And the problem is 3 years they haven't grown anything. So yeah. Again, not a big fan of the business actually. Okay, sir. Yeah. Thank you, sir. Yeah. Aditya, one more. Varroc Engineering. Right. In that tax benefit that comes as a EPS, the increment. But when will it reflect? I mean.
how does it reflect in the stock price? It will be discounted. It is not a, see, that's a one-off. Market doesn't care about one-offs. So I think it's not an event. It's a non-event according to me. I think we should look at results without that extra one-off income which has come, or extra one-off tax benefit which has come. I don't think market will actually take that into account. I think that if you look at the operating profit is fine as well. It's a good result because operating profit is increased by 20%. So it's a good result. The one-off tax thing, I don't think market will actually care about that much. Okay. Sir, one last question if you're okay. Sure. Yeah, sir. I've recently started and I've joined Sovereign and I've been following you. From the past 3-4 months. So I have a low capital. But I'm very much tempted to buy. Small cap stocks. So what is your advice? What is the size of the capital that you have? Is it more than 10L or less than 10L? No, sir, less than 10L. So then you should not be buying any SME. Don't buy any SME because SME will have a lot size, right? Wo aapka 2 lakh SME ka jayega. Yeah. I don't think you can buy SME right now. You should buy mainboard microcaps, whichever you think is a good one. You should not be buying SMEs. That's not a good idea because SME will actually frighten you. Wo thoda sa niche jayega, aapka portfolio ek stock hi la diya karega. I think that's not a good idea. I think you should not be buying SMEs. SMEs should be purchased once the capital is at more than 10L. I prefer more than 15L. 15L se niche SMEs should not be purchased. And there are lots of mainboard good companies also, right? There's tons of mainboard companies which are doing well. So don't go into SME. SME may make good money, but I don't think now is the right time for actually to go into SMEs. Once the capital goes above 15L, right, that's a good time. Because then even if you buy 1.5 lakh stock, it is still 10% of portfolio. So I think not right now is not a good time. Right now, you should only invest in mainboard microcaps and nothing. You can always have large caps and you can have a diversified portfolio. I like microcaps, but like don't go to SMEs. SMEs is not a good idea, according to me. Okay, sir. Thank you, sir. Yeah, thank you. And I think now that we have more people on the space, right? So I'll probably start with my view on the market and I'll talk in both Hindi and English. So I think market, last few days there has been a correction in the market, right? I think that's a correction to shake off weak hands. Some people will of course get scared away and they will like book profits. And right now a lot of us are actually sitting on deep profits. So it's not even people who have started putting in money since last year, right? They would be sitting on crazy profits. So of course some shake off has happened. Some people will book profits. But there is no big problem in the market, right? Market is strong. Companies are posting good numbers. You can yourself see so many companies are posting excellent results, right? Achhe result aa rahe hain. Achha time hai. Koi dikkat nahi hai. Market badhiya hai. Wo jo shake off aaya hai, weak hands niklenge. Koi dikkat nahi, unko jaane do. Jo long term investor hai, usko koi farak nahi padta. Aapki company ke number kharab aa gaye, to aapko sochna padega. जैसे जो SKM एक इन्वेस्टर है उसको तो सोचना चाहिए कि यार ये क्या हो गया, तो उसको सोचना पड़ेगा कि ये नंबर खराब है, क्या किया क्या नहीं किया. बट जिसकी कंपनी के नंबर खराब नहीं है, नंबर अच्छे आ रहे हैं, भले ही प्राइस नीचे जा रहा है, आई डोंट थिंक उससे कोई फर्क पड़ता है. नंबर अच्छे आए हैं, वैल्यूएशन अच्छी है, कोई फर्क नहीं पड़ता है. नंबर ठीक आए हैं, वैल्यूएशन बहुत खराब है, तो भी सोचना पड़ेगा. तब भी ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप प्रॉफिट्स नहीं हो गए अगर आप अच्छे वैल्यूएशन में एंटर किए होंगे. बट अगर नंबर अच्छे हैं और स्टॉक नीचे भी है तो कोई दिक्कत, मेरे हिसाब से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. नॉर्मल शेक ऑफ है, कुछ लोग निकल जाएंगे, जो बचा रहेगा नेक्स्ट लेग ऑफ रैली विल स्टार्ट. सो अकॉर्डिंग टू मी वेरी स्ट्रॉन्ग रिजल्ट सीजन अगेन. द माइनर शेक ऑफ व्हिच हैपेंड ओवर द वीकेंड इज अ नॉन इवेंट. आई डोंट थिंक पीपल शुड केयर मच. आई डोंट थिंक आर कंट्री फंडामेंटल्स हैव चेंज्ड मच इन द लास्ट व्हाटएवर 2 weeks, राइट? 2 हफ्ते पहले तो बहुत स्ट्रॉन्ग मार्केट थी, अचानक से कुछ मार्केट को तो खराब हुआ नहीं है. टर्निंग नथिंग बैड विद द मार्केट्स, स्ट्रॉन्ग मार्केट्स, नो रीजन टू पैनिक एज ऑफ नाउ. If you are holding, keep holding. If you are holding good stocks, don't worry. If your stocks are posting good numbers, you don't need to worry about them. Good stocks always do well, no matter whatever happens in the short run. Long run, they will still do well, right? So we should only be concerned if a stock has posted bad numbers. That is the time to be concerned. Agar number badhiya hai, to koi dikkat wali baat nahi hai, right? So that's a broad overview. Ki I think market shake off hua hai, basic shake off hai, koi darne wali baat nahi hai. मार्केट दोबारा रैली करना चालू हो जाएगा थोड़े समय में. इंडिया में बुल मार्केट रहने ही वाला है. स्टॉक अच्छी वैल्यूएशन पे है तो चलेगा. लास्ट ईयर भी जान से मार्च एक मिनी बियर मार्केट था फॉर 50% ऑफ द मार्केट, बट बाकी मार्केट चल रही थी. तो वही कोई डरने की बात नहीं है. स्टॉक अच्छे वैल्यूएशन पे तो अभी भी चलेगा. और स्टॉक के रिजल्ट खराब आए हैं तो सोचना पड़ेगा कि यार ये खराब क्यों आ गए.
बट अगर रिजल्ट अच्छे हैं तो कोई डरने वाली बात नहीं है. ठीक है, सो आई थिंक दैट्स द ओवरऑल सॉर्ट ऑफ व्यू ऑन द मार्केट, राइट? एंड नो नीड टू पैनिक बेसिकली, वी शुड स्टिल कीप फाइंडिंग गुड स्टॉक्स एंड लाइक हंट फॉर गुड कंपनीज, राइट? सो आई थिंक दैट्स माय सॉर्ट ऑफ ओवरऑल थॉट एज वेल. आई कैन टेक सम मोर स्पीकर्स सो दैट वी कैन लाइक टेक द कन्वर्सेशन फॉरवर्ड. बोलिए, जो जो भी नए स्पीकर है बोल सकते हैं आप. हाय, सो आई वांटेड टू आस्क अबाउट कैटफिश. इट हैज करेक्टेड क्वाइट अ बिट. इज इट अ सी आई हैव कैटफिश एज वेल. आई थिंक मतलब अकॉर्डिंग टू मी वैल्यूएशन द डिसेंट. आई एम इन लॉस इन कैटफिश राइट नाउ. सो आई तो एडेड अ स्लाइटली अबव प्राइस एज वेल. आई डोंट सी समथिंग बैड विद द स्टॉक as of now. Of course kal ko result khraab aa gaya, so I can't say anything, but according to me the business is strong. I will not say whether to add or not, that is completely your choice. For me uska result to 6 mahine baad aata hai, to 6 mahine mein to kuch data aaya hai nahi, to jo 6 mahina pehle jab bhi last result aaya tha uske baad se same hi business hai. Business mein to koi change hai nahi, stock consolidate hi kar raha hai. Mujhe to personally acha lagta hai, maine to khareed rakha hai. Okay, so March mein result aayega ab next. Result aayega mai ke mahine mein, March ka. जो आपका अक्टूबर से मार्च है वो मई के महीने में रिजल्ट आएगा अभी अगला. सो H2 का रिजल्ट देंगे वो हाफ ईयर. करेक्ट करेक्ट, H2 का देंगे वो मई में देंगे, मई के महीने में. ओके ओके, ऑलराइट, थैंक यू. नेक्स्ट क्वेश्चन. Hi Aditya, can I go? Anup here. Yeah, please go ahead. Yeah, please go ahead. Yeah, sure. So, yeah, I've been using Sovereign a lot and I have been benefited by it, thanks to you. I have one question, like, about Alpha Transformer. You have been covering Alpha Transformer probably in the last year. 5-6 baar apne cover kiya, June, July tak, aur baad mein cover nahi kiya. So, is there any reason for that, or do you still think that Alpha Transformer is a good company? See, usne उससे कुछ कुछ न्यूज तो दिए हैं. आई थिंक वो न्यूज हमें इतने पावरफुल नहीं लगे होंगे तभी हमने कवर नहीं किया. मुझे तो कंपनी ठीक ही लगती है. आई थिंक नंबर्स उनके ठीक ठाक हैं, तो आई डोंट थिंक एनी, आई डोंट सी एनीथिंग बैड विद द कंपनी. आई थिंक दे पोस्टेड डिसेंट सेट ऑफ नंबर्स. मतलब वी वुडंट हैव कवर्ड बिकॉज हमें कुछ बेटर मिल गया होगा. तो आई थिंक हम भी प्रायोरिटाइज ही, क्योंकि हम मेन सॉवरेन टाइम्स तो 5 ही कंपनी कवर करते हैं, राइट? तो अगर हमें कुछ बेटर मिला होगा उस दिन तो हमने वो कर दिया होगा. मुझे नहीं लगता बिजनेस में कोई दिक्कत है, नंबर तो ठीक ठाक ही है. I think it's a fine business, not like, matlab, no negative flag as such according to me right now. Okay, yeah. Okay. And one more company, High Green Carbon, aapne cover kiya hai Sovereign ne usme. So, but this is into green energy, but some different kind of green energy, some recycling, etc. So can you throw some light on that sector? Because this is not a typical solar and this thing. Ye to waisa stock hai, techno green type ka, jo recycling mein hai, right? Aapka eco ho gaya. या आपका बहती रिसाइकलिंग हो गया, या आपका ये वाला हो गया हाई ग्रीन कार्बन, जो कि रबर रिसाइकलिंग में, टिना रबर है, टिना रबर भी आपका रबर रिसाइकलिंग में ही है. आई थिंक रिसाइकलिंग अलग सेक्टर है, रिसाइकलिंग भी अच्छा स्पेस है, उसमें भी काफी ग्रोथ आ रहा है. तो वो ये स्पेस से मुझे अच्छा लगता है, आई थिंक गुड स्पेस. और हाई ग्रीन में टिपिकली देखे तो कंपनी अपना प्लांट लगा रही है, आई थिंक धूले में शायद प्लांट लगा रही है. तो प्लांट जब चालू होगा तो बिजनेस को लुक स्ट्रॉन्ग ओनली. आई थिंक बिजनेस इज डिसेंट. सो या आई थिंक मतलब अगेन डेटा तो उन्होंने दिया नहीं है, ये भी 6 महीने बाद ही देते हैं, तो कुछ डेटा तो आया नहीं है. तो आई थिंक इन एब्सेंस ऑफ डेटा जो पहले था वही है, जो भी वो तो चेंज हो ही नहीं सकता ये तो. ओके, थैंक यू. सॉरी, वन लास्ट क्वेश्चन अबाउट मेगाथर्म इंडक्शन. उसमें अभी आशीष कचोलिया ने भी इंटर किया है और उसका टीटीएमपी आपके सॉवरेन ने भी कवर किया है. इट्स 14 ओनली समथिंग, बट लास्ट ईयर का अगर उनका ग्रोथ देखा ना क्वार्टर वाइज, तो सिर्फ 1 करोड़ का ही ग्रोथ हुआ है. सो हाउ डू यू सी फ्यूचर इन दिस स्टॉक? सी मेगाथर्म में अगर देखें तो 8 करोड़ का नेट प्रॉफिट है सितंबर के महीने में, और 14-15 करोड़ का टीटीएम पैट है, और 476 का आपको मार्केट कैप है. तो 30 के पीए पे है मेगाथर्म जो है. अच्छा,
हाँ 30 के पीए पे, 14 के पीए पे नहीं है, सॉवरेन में मैं चेक कर लेता हूँ, 30 के पीए पे अगर आप नंबर्स देखें तो। ओके अगर मेगा थर्म का सॉवरेन में भी देखूं मैं तो, हाँ शायद उसमें 14 दिया है शायद, टीटीएमपी शायद, आई डोंट रिकॉलेक्ट एग्जैक्टली बट आई फील उसमें 30 लिखा हुआ है, बट आई थिंक उसमें हमने डेटा अपडेट नहीं किया है उसका। ओके तो वो पुराने पीए तो 30 का ही है, मैं चेंज करवा दूंगा। तो 30 का पीए, आई थिंक 30 पे फेयरली वैल्यूड है, आई थिंक अच्छा बिजनेस है वो, बट वो फेयरली वैल्यूड, उसमें कोई वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं है। ऑफकोर्स कंपनी के पैसा है तो कंपनी अपने आप को बड़ा करने का कोशिश करेगी, आई थिंक इट्स अ गुड बिजनेस एट अ फेयर वैल्यूएशन। एंड तभी आशीष जी का ऑब्वियसली अच्छा लगा होगा, तभी उन्होंने खुद से भी एंट्री ली है, तो मुझे अच्छा बिजनेस लगता है, कोई दिक्कत तो नहीं लगती मुझे बिजनेस में। ओके ओके, थैंक्स अ लॉट, थैंक्स अ लॉट, थैंक यू। हेलो, हां जी बोलिए। आपका, आपने नेचुरल कैप्सूल्स और आईओएल सीपी इन स्टॉक्स पे नजर डाली है हाल फिलहाल में? IOLCP एक प्रॉपर कमोडिटी टाइप का बिजनेस है, एंड अगर आप देखें तो उसकी तो प्रॉफिट मार्जिन थोड़े गिरी रहे हैं, मतलब प्रॉपर साइक्लिकल है वो, टिपिकली हम साइक्लिकल्स को कवर नहीं करते। आप देखें तो उसका प्रॉफिट मार्च 21 में 450 करोड़ का था, जो कि अभी आधा होके 172 करोड़ का रह गया है, तो वही है, वो प्रॉपर साइक्लिकल है, वो तो थोड़ा सट्टा टाइप का बिजनेस रहता है, मतलब जिसको साइकिल का आइडिया वही बना सकता है पैसा वहाँ पे। पर्सनली मैं साइक्लिकल में पैसा नहीं लगाता, मुझे साइक्लिकल में खास इंटरेस्ट रहता नहीं है, एनी वो लॉन्ग टर्म के लिए कभी बड़े बिजनेस बनते नहीं है, मतलब उस पर कभी साइक्लिकल में कभी बड़ा पैसा नहीं बनता है, रेयरली बड़ा पैसा बनता है। तो आप देखेंगे भी तो मतलब पिछले 5 साल में कंपनी बस डबल ही हुई है, कुछ खास रिटर्न नहीं दिया है, तो अगेन आई थिंक इट्स अ साइक्लिकल, नॉट अ बिग फैन ऑफ साइक्लिकल्स, मतलब मैं तो साइक्लिकल नहीं खरीदता, और साइक्लिकल्स मुझे नहीं लगता इन्वेस्टिंग के लिए किसी को भी खरीदनी चाहिए, ट्रेडिंग करनी है तो आप कर सकते हैं, इन्वेस्टिंग के लिए साइक्लिकल होते ही नहीं। गुड इवनिंग आदित्य जी, आई एम सुधीर। नेचुरल कैप्सूल्स, एक मिनट सुन लीजिए। हाँ, नेचुरल कैप्सूल्स अगेन ये थोड़ा सा इसमें कमोडिटी नेचर है, इसमें भी मार्जिन आधा हो गया है, तो वो ये प्रॉपर साइक्लिकल है, कंपनी मेरे हिसाब से ये कैपेसिटी एक्सपेंशन तो कर रही है क्योंकि इसका एसेट बेस कॉन्स्टेंटली बढ़ रहा है, तो कंपनी डिसेंट है, बट अगेन साइक्लिकल है, थोड़ा दिक्कत है प्रिडिक्शन में, तो अगेन नॉट अ बिग फैन क्योंकि साइक्लिकल्स में थोड़ा लॉन्ग टर्म में दिक्कत ही रहता है, मार्जिन आधा हो गया है, अब वो मार्जिन कब वापस जाएगा ये सब में थोड़ा सा दिक्कत रहता है बताने में कि क्या होगा, बट आई थिंक केपेक्स बहुत हैवी करी है कंपनी मुझे अच्छी लगती है, बट अगेन मार्जिन बहुत वेरिएबल है, तो नॉट अ बिग फैन, मतलब बिजनेस मतलब एक्सपेंशन की वजह से कंपनी ठीक है, बट मार्जिन की वजह से कंपनी इतनी अच्छी नहीं है, तो आई एम ब्रूनो। ओके थैंक्स। हेलो, गुड इवनिंग आदित्य जी, आई एम सुधीर, आपका सॉवरेन का मेंबर भी हूँ। ओके, यू आर डूइंग एक्सट्रीमली गुड जॉब आदित्य जी, एंड या आई जस्ट वांटेड टू हैव द व्यूज ऑन टीआरएल, दैट इज टोटल रिन्यूएबल्स लिमिटेड। टेलर मेड रिन्यूएबल, या सी वो मुझे तो अच्छा बिजनेस ही लगता है, अगेन उसमें कोई डेटा तो आया है नहीं, नंबर सबके अच्छे आए थे लास्ट हाफ ईयर के, उसके बाद तो कोई नंबर दिए नहीं, मुझे तो स्ट्रॉन्ग बिजनेस लगता है, हमने कवर भी किया था, अभी आपसे तो डेटा है तो कुछ खास हम बोल नहीं सकते, बट मुझे तो पर्सनली अच्छा बिजनेस लगता है, आई थिंक इट्स अ डिसेंट वन, वैल्यूएशन थोड़े खराब है, बट लाइक लॉन्ग टर्म में लुक्स लाइक अ गुड बिजनेस टू मी। ओके ओके ओके, थैंक यू, थैंक यू आदित्य जी। आदित्य जी, हाँ जी बोलिए। आदित्य जी, मेरे को जरा ये फेलिक्स इंडस्ट्री और डब्ल्यूएस इंडस्ट्रीज के बारे में कुछ बताएंगे? सी फेलिक्स तो मेरे पास भी है ही, मैंने आपने देखे को बल डील किया हुआ है, तो देखिए उसमें तो वही है, ओमान में उन्होंने जो भी उनका कुछ फाइलिंग आता रहता है, और प्लस उन्होंने अभी फंड रेज किया, राइट, आई थिंक 170 के प्राइस पे 100 करोड़ रेज किया है, काफी बड़ा फंड रेज है वो। हां करेक्ट करेक्ट, तो मुझे तो अच्छा बिजनेस ही लगता है, मैं तो पिछले 1.5 साल से इन्वेस्टेड ही हूं, 1.5 साल से कंपनी के अंदर, तो मुझे स्ट्रॉन्ग लगता है, अभी पिछले 1.5 साल में ग्रोथ तो बहुत हैवी नहीं की थी उन्होंने, और मैंने खुद ने, मेरे पास जितना स्टेक था उसका आई थिंक 25% बेचा खुद भी था क्योंकि नंबर्स इतने अच्छे नहीं थे, बट अभी फिर से प्रेफरेंशियल आ गया है 100 करोड़ का, तो मैं तो बुलिश हूँ, और बाकी जो मेरे पास बचा हुआ है 80% 75% वो मैं रख के रहूंगा, मेरे को अभी अच्छा लगता है क्योंकि प्रेफरेंशियल फिर से आ चुका है उसमें, और मैंने काफी मेंशन भी किया है, आई थिंक टेक ओवर कंपनी है, बहुत ऑर्डर मिलते हैं, ऑर्डर बुक बहुत सॉलिड है, वैल्यूएशन भी काफी डिसेंट है, और नंबर भी बहुत बढ़िया आए हैं, आई थिंक यस्टरडे अनाउंस किया रिजल्ट शायद उन्होंने, डे बिफोर यस्टरडे दे विल अनाउंस द रिजल्ट आल्सो। करेक्ट करेक्ट, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है, बहुत अच्छे नंबर्स हैं, और वैल्यूएशंस भी काफी डिसेंट है बेसिकली, तो मुझे तो काफी स्ट्रांग बिजनेस लगता है। सॉरी, व्हिच कंपनी यू आर टॉकिंग अबाउट? डब्ल्यूएस इंडस्ट्रीज। ओके
ये फेलिक्स का आदित्य रिजल्ट भी आया ना अभी तक? सॉरी, दिसंबर का रिजल्ट अभी तक अनाउंस नहीं किया है फेलिक्स का? फिलिक्स का तो अभी मार्च उसमें आएगा ना, मई में, क्योंकि वो तो ऐसे में ही है, तो अभी तो देंगे नहीं, वो तो सीधा मई में ही देंगे। राइट। अच्छा, वन मोर द वन मोर थिंग, जितिन जी, आप कैचिंग करते हैं बेसल बेसल प्रोजेक्ट को फॉलो करते हैं? बेसल प्रोजेक्ट्स तो ट्रैक में करता हूं, हमने कभी कवर नहीं किया सॉवरेन में। वो बेसल प्रोजेक्ट्स है, वही है, नंबर नंबर तो है नहीं, खाली कंपनी है, तो अभी नंबर आना चालू करेगा, डीमर्जर किया है तो अब वही है, वो तो फिर कितने नंबर आएंगे अभी मालूम नहीं है। आई थिंक अच्छी आनी चाहिए तभी वैल्यूएशन के लिए, बट अभी तो मतलब वो तो सकता ही है, तो कोई लॉजिक तो है। प्लस अभी तो वैल्यूएशन तो खराब ही है, मतलब जिसको खेलना भी था उसको नीचे खेलना चाहिए था, 125 रुपए पे या 110 रुपए पे, अभी तो काफी बात, तो वही है, वो स्टॉक तो थोड़ा वैल्यूएशन तो बहुत ही खराब है। बिजनेस बढ़िया होगा आई एम श्योर, क्योंकि मार्केट चला रही है, बट वैल्यूएशन तो बहुत ही खराब है, ये तो बहुत ही खराब लग सकता है। ठीक है, तो 80% रखा हुआ आपने? हाँ हाँ, वो आप कौन से स्टॉक की बात कर रहे थे जो 75 से 80% आप कह रहे हैं मैंने रखा हुआ है, उसमें प्रेफरेंशियल इशू हुआ है, वो कौन सा स्टॉक था? वो तो मेरा, आप बल्ड डील चेक कर सकते हैं, मैंने लास्ट टू लास्ट ईयर नवंबर में फिलिक्स इंडस्ट्रीज में बल्ड डील किया था, तो और बल्ड डील के अलावा भी मैंने काफी खरीदा था, तो मेरे पास काफी बड़ा पोजिशन था लास्ट ईयर से, काफी खराब पूरे साल अच्छे नंबर नहीं दिए थे, तो मैंने बेचा भी था, बट अभी मेरे पास 75% जो मेरी ओरिजिनल पोजिशन थी उसका पड़ा हुआ है, जो की मैं अभी रखकर बैठा हूँ, जिसे प्रेफरेंशियल आया फिलिक्स इंडस्ट्रीज स्टॉक का नाम। हाँ, तो मैंने उसमें भी प्रेफरेंशियल तो लिया ही है, मेरे को तो ठीक बिजनेस लगता है, नंबर्स ठीक ठाक है उनके, ऑर्डर वगैरह भी मिल रहे हैं कंपनी को, नंबर्स ठीक ठाक है, तो वही है, मेरे को तो डिसेंट बिजनेस लगता है, स्ट्रांग बिजनेस अकॉर्डिंग टू। आदित्य जी, ये सैटिन क्रेडिट के बारे में बता सकते हैं क्या कुछ? मतलब अभी इसका वैल्यूएशन प्राइस पे बुक देखे तो 1.1 समथिंग कुछ है, और पी प्राइस टू अर्निंग भी कुछ 6 के आसपास है, और एनबीएससी में सबसे सस्ता यही है, तो आप इसको ट्रैक कर रहे हैं क्या? हाँ, इसको हम कवर करते हैं। आप सॉवरेन यूज करते हैं साई भाई? हाँ हाँ, मैंने यूज कर रहा हूँ सॉवरेन में, वो कहाँ पे कवर करे वो दिखा नहीं, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ। हाँ, हमने सॉवरेन में कवर किया है ना स्टार्टिंग क्रेडिट करके, तो आप देख सकते हैं, हम बहुत बार कवर भी करते हैं, तो मेरे को तो सस्ता ही लगता है काफी, 7 का पी है, बहुत ही सस्ता स्टॉक है, और पीवी भी ठीक है इसका, तो मुझे तो अच्छा बिजनेस ही लगता है, नंबर भी काफी बढ़िया है उसके, मुझे तो अच्छा लगता है काफी। अच्छा, इसको आप होल्ड कर सकते हैं, मतलब आप होल्ड कर रहे हैं इसको? नहीं, मेरे पास में नहीं है, मैं तो बड़ी कंपनी खरीदता ही नहीं, मतलब मेरे तो पूरा पोर्टफोलियो 500 करोड़ से छोटी कंपनियों का है, मतलब वो बड़ी हो गई हो तो बात अलग है, मैं तो 2000-2000 के ऊपर लेता ही नहीं हूँ, तो मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है स्टॉक में, बट मुझे स्टॉक ठीक लगता है। और एक स्टर्लिंग निल्सन के बारे में कुछ बता सकते हैं क्या? स्टर्लिंग एंड विल्सन, एसडब्ल्यू सोलर, राइट? स्टर्लिंग विल्सन, यस यस, एसडब्ल्यू सोलर। स्टर्लिंग विल्सन रिन्यूएबल एनर्जी हो गया क्या नाम कंपनी का? हाँ हाँ, स्टर्लिंग विल्सन एंड रिन्यूएबल एनर्जी, एसडब्ल्यू सोलर। हाँ, तो ये तो लॉस मेकिंग कंपनी है, इसके लॉसेस कम हो रहे हैं, पर्सनली मैं लॉस मेकिंग कंपनीज में इन्वेस्ट नहीं करता, मतलब मेरा पॉइंट है कि इतनी प्रॉफिट मेकिंग कंपनीज है हमारे देश में, लॉस में क्यों इन्वेस्ट करूंगा, राइट? तो मेरे को एक्चुअली उसका अभी 2000 करोड़ का QIP हुआ था, वो पूरा डेट पूरा क्लियर हुआ है अभी लास्ट महीने, और रिलायंस ने भी स्टेक खरीद लिया है 2 साल पहले, अभी रिलायंस के तो आपको पता ही होगा कितने बड़े बड़े प्लान थे सोलर के, तो वो लोग को ईपीसी चाहिए तो इन्हीं को ही देंगे, तो उसकी वजह से अभी पूरा डेट क्लियर हो गया, अभी नेक्स्ट क्वार्टर से मैनेजमेंट ने बोला है प्रॉफिटेबिलिटी में आ जाएंगे, तो इसलिए पूछ रहा था। हाँ, तो वो हो सकता है आ जाए, बट अगेन मुझे भी लगता है कि मैं स्पेकुलेशन में क्यों पैसा लगाऊं ना, मतलब अभी हो सकता है आ जाए, हो सकता है मुझे नहीं पता, बट मुझे वो लगता है कि जहां प्रॉफिट में ऑलरेडी है, और प्लस ये कंपनी तो 14,000 करोड़ की है, मतलब इसमें तो कोई वो भी नहीं कि मेरे को स्पेकुलेशन करके कोई फायदा मिलेगा, राइट? तो मैं अच्छी प्रॉफिटेबल कंपनीज में लगाऊंगा जहाँ ऑलरेडी प्रॉफिट दिख रहा है, प्रॉफिट बढ़ रहा है, वैल्यूएशन अच्छा है, मैं वहाँ पे लगाना चाहूंगा। मैं लॉस मेकिंग में कभी भी लगाना क्यों नहीं चाहूंगा, स्पेशली बड़ी लॉस मेकिंग में, मतलब मैं 50 करोड़ की लॉस मेकिंग कंपनी में लगा सकता हूँ कि यार टर्न अराउंड होगा, बहुत पैसा बनेगा, बट 14,000 करोड़ की कंपनी में क्या पैसा लगाऊंगा, मतलब वो मेरे को लॉजिक समझता नहीं है, तो मैं बड़ी लॉस मेकिंग कंपनी ऐसा कभी नहीं खरीदता, दैट इज कम्प्लीटली अगेंस्ट माई फिलॉसफी। अच्छा दीदी, ये पल्स इलेक्ट्रोडिस के लिए क्या यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, यहाँ पे ये 100-210 बिक के वापस 150 के आसपास आ गया है, तो
तो यहाँ पे क्या लग रहा है आपको, रिजल्ट रिजल्ट को देखिए कुछ? रिजल्ट तो आया ही नहीं, पहला रिजल्ट तो अच्छा ही था। जब रिजल्ट आया था तो स्टॉक 80 से 160 पहुंच चुका है, तो रिजल्ट तो अच्छा ही था, मार्केट ने भी पॉजिटिवली परसीव किया, तभी स्टॉक चला। उसके बाद से कोई डेटा ही नहीं है, तो मतलब डेटा के और प्लस वैल्यूएशन डिसेंट है। प्लस मैं तो खुद भी इन्वेस्टर हूँ, मेरे को तो अच्छा स्टॉक ही लगता है। मैं तो एक साल से लिख भी रहा हूँ पल्स के बारे में, तो मेरे को तो अच्छा लगता है, मैं तो इन्वेस्टेड रहूंगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं लगती स्टॉक में। नेक्स्ट नेक्स्ट स्पीकर प्लीज गो अहेड। आदित्य भाई गुड इवनिंग, विकास देसाई। गुड इवनिंग विकास भाई, बोलिए। बस आदित्य भाई, एक जैसे अपना डीसीएक्स का रिजल्ट थोड़ा अच्छा नहीं आया है, उसके ऊपर कुछ आप बताएं। आरआईआर का भी अच्छा नहीं है, डीसीएक्स आरआईआर रेफ एक्स तीनों डीसीएक्स पे बहुत मतलब अच्छा नहीं है रिजल्ट। के नंबर से थोड़े एवरेज ही हैं, वही है आई थिंक क्यूआईपी उन्होंने किया है, बट नंबर्स एवरेज है। नंबर खराब ही बोलूंगा मैं तो, काफी बैड नंबर्स ही हैं। वैल्यूएशन स्लाइटली मतलब वैल्यूएशन ठीक ठाक है, तो आई थिंक क्योंकि डिफेंस में सस्ती कंपनी है तो इतना पेनल्टी नहीं मिलेगा मार्केट उसमें, बट वही अगर आगे नहीं है तो काफी पेनल्टी मिलेगा। तो वही है, अभी क्यूआईपी की है तो मुझे तो बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं लगती है, बट वही प्रॉब्लम है कि नंबर खराब आ जाए थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रहेगा। तो अगेन मतलब मुझे लॉन्ग टर्म से ठीक ही लगता है, मुझे मेरा लॉन्ग टर्म ये तो ठीक नहीं है, बट वही नंबर्स आर नॉट गुड, आर बैड नंबर्स, सो समवन शुड मतलब थिंक प्रॉपरली उनका क्या, उनको नंबर्स थोड़े खराब ही है कंपनी के, बट वैल्यू पे तो आई डोंट थिंक कुछ खास पेनल्टी हाँ, वैल्यूएशन तो बहुत अच्छा है, बहुत सस्ती कंपनी है डिफेंस सेक्टर में, इतने सस्ते पीई पे, 20 से कम पीई पे कुछ भी नहीं। करेक्ट। राइट, रिफिक्स इंडस्ट्रीज आदि भाई रिफेक्स का देख लेते हैं। रिफेक्स में अगेन देखिए वैल्यूएशन तो बहुत ही सस्ती है रिफेक्स की, उसमें वैल्यूएशन में कुछ हाँ नहीं है। नंबर देखेंगे तो अगेन एवरेज सेट ऑफ नंबर्स एंड नॉट लाइक ग्रेट सेट ऑफ नंबर्स। पिछले 3 क्वार्टर लगातार उन्होंने एवरेज दिए हैं, तो नॉट अगेन वही है, मतलब नंबर्स आर नॉट ग्रेट, मतलब एवरेज सेट ऑफ नंबर्स ही कंपनी दिए जा रही। तो अगेन आई वुड से कि थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाती है ऐसे स्टॉक्स में कि यार एवरेज ही दिया है, वैल्यूएशन डिसेंट है तो ऑब्वियसली करेक्शन ज्यादा नहीं, मतलब मार्केट थोड़ा सा प्रोटेक्ट कर लेती है डाउनसाइड को, बट अगेन ट्रिकी पार्ट है, सोचना पड़ेगा कि आगे ग्रोथ आएगा कि नहीं आएगा। 3 क्वार्टर से ग्रोथ ना आना इज नॉट अ आरआईआर का भी अच्छा नहीं है रिजल्ट, बल्कि आरआई एक सेमीकंडक्टर उसमें है, फिर भी इसका अच्छा रिजल्ट नहीं है और इतना प्रोग्रेसिव है। इसका सेल्स भी 11% कहीं डाउन है, पैट और एबिटा तो काफी डाउन है, ईयर ऑन ईयर भी, खराब क्वार्टर ही ऑन क्वार्टर भी। पर तो खराब ही है। आई थिंक इनका एसेट बेस देख लेते हैं, सिंगल सीडब्ल्यूआई भी बहुत हैवी है, बट आई डोंट नो सीडब्ल्यूआईपी कन्वर्ट क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि ये 3 साल से काफी हैवी सीडब्ल्यूआईपी पे बैठे हैं, तो वही है जब हाँ। प्लांट लगेगा तभी इनका कुछ होगा, तब तक मतलब प्लांट तो लगा नहीं इनका, नंबर्स अगेन अच्छे तो नहीं है। आई थिंक सीडब्ल्यूआईपी पे स्टॉक पे इतना हैवी वैल्यूएशन मिला हुआ है, मतलब थोड़ा ट्रिकी पार्ट है स्टॉक में। आदि भाई दो चीज और थी, न्यू जैसा थोड़ा परफॉर्म नहीं कर रहा है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आती, कुछ भी अपडेट नहीं आता न्यू जैसा के ऊपर। आई थिंक जैसा का वो जो था मेरा जो आई थिंक वैल्यूएशंस काफी खराब हो गए थे, अगेन कोई डेटा तो आया है नहीं, तो इन द एब्सेंस ऑफ डेटा तो वही है, कुछ आप कुछ कर नहीं सकते। मतलब 60 में मेरे हिसाब से फेयरली वैल्यू है कंपनी, क्योंकि टेक कंपनी है, मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, तो 60 तो काफी फेयर पी है। आई थिंक अच्छे वैल्यूएशन में बैठा हुआ है स्टॉक, बट वही है वैल्यूएशंस खराब थी तो करेक्ट किया है, मतलब हाई वैल्यू उससे टॉप से, तो वही है। मुझे बिजनेस में तो कोई दिक्कत नहीं लगा, क्योंकि मतलब अगेन कुछ खास डेटा चेंज नहीं हुआ, अभी वैल्यूएशन करेक्शन के बाद नॉर्मल फेयर वैल्यूएशन पे कंपनी आ चुकी है अकॉर्डिंग टू मी। पहले थोड़ी सी स्लाइटली ओवर थी 60, आई थिंक अकॉर्डिंग टू मी इज फेयर। या सेम आदित्य जी, बिजनेस में एके जी ने अपना स्टेक लिया तभी से डाउन कब किससे लिया है? है। आशीष कचोलिया जी ने इसमें शायद लिया है ना, बेसिकली में फ्लाई स्टूडियो, बेसिलिक में? हाँ हाँ वैसे में आशीष हाँ कचोलिया बट जी ने। हाँ हाँ बट उन्होंने तो 280 पे लिया होगा, क्योंकि उनका नाम लेट आया था, उनका स्टेक तो 280 पे आया होगा, तो उसके बाद स्टॉक चल गया था उनके नाम दिखने के बाद, जब शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिखाई दिया कि आशीष कचोले जी आ गए हैं स्टॉक के अंदर। आई थिंक जो मेरे को लगता है उनका बाइंग प्राइस 300 रुपये होगा। हाँ नहीं वो उस वक्त हमें पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी, उसी के बाद से करेक्ट उठा। करेक्ट करेक्ट। एनीवेज थैंक यू आदि भाई। आदित्य जी, ये सोवरिन एप्लीकेशन में इम्पोर्टेंट बकेट्स में आपका ये जो न्यूली कवर स्टॉक्स है ना, तो आप हर महीने कुछ न्यू स्टॉक्स कवर करते ना, तो आप उसमें से लास्ट मंथ आपने 8 या 10 कंपनीज कवर करे, लेकिन आप उन कंपनी में किसमें आपका एलोकेशन है वो कैसा पता चलेगा? मतलब आप जो कंपनी ले ले रहे हैं ना, हमें भी उसमें इंटरेस्ट आएगा ना कि
आप ट्रैक कर रहे हैं तो हमें भी उसको ट्रैक करके ले पोजीशन लेने का है, उस हिसाब से पूछ रहा हूं। में 400 स्टॉक है उनमें से, और मैं भी सॉवरेन के अंदर ही स्टॉक पिकिंग करता हूं, मैं सॉवरेन के बाहर भी कर सकता हूं, मेरे कुछ स्टॉक सॉवरेन में नहीं भी है होते, अगर मुझे लगता है कि कोई रिस्की स्टॉक है तो मैं अपना पर्सनल पोजीशन लेता हूं जो मैं सॉवरेन में कवर नहीं भी करता। तो मेरा इन्वेस्टिंग अलग है, मैं भी आप ही की तरह इन्वेस्टिंग कर रहा हूं डेटा पढ़ के, तो मतलब मैं कभी भी अपनी इन्वेस्टिंग से इन्फ्लुएंस नहीं करता, मेरे को कोई पूछता तो मैं बता देता हूं कि भाई मेरे पास कहां पे पोजीशन है, बट मैं मतलब आई डोंट थिंक वी शुड बी वॉचिंग माई ओन इन्वेस्टिंग, क्योंकि मेरी अपनी इन्वेस्टिंग चल रही होती है, मैं इन्फ्लुएंस करना भी नहीं चाहता। तो मेरा जब मैं बल्ड डील करता हूं तो वैसे ही नाम आ जाता है, प्लस अगर मेरे से कोई पूछता है तो मैं बता भी देता हूं। अगर आप जैसे मेरे से कैटसिस पे किसी ने सवाल पूछा तो मैंने बताया मेरे पास कैटसिस है, मेरे पास आर्टिंग क्रेडिट कार्ड नहीं है, मेरा कोई इंटरेस्ट भी नहीं है स्टॉक में, क्योंकि वो बड़ी कंपनी है, बड़ी कंपनी नहीं खरीदता। एज अ रूल मैं कोई भी 500 करोड़ से ऊपर की कंपनी नहीं खरीदता हूं, तो और क्योंकि मेरे को लगता है कि वो कंपनी के बड़े होने के स्कोप मतलब मेरा बड़ा पैसा नहीं बनेगा, इसलिए 500 से ऊपर नहीं खरीदता, मैं नीचे खरीदता हूँ। बट वो बहुत ही हाई रिस्क इन्वेस्टिंग भी होती है, क्योंकि मेरा जाता भी है, फिर अगर मेरे से गलती होगी तो मैं 25% लूज भी करूंगा, राइट? तो वही है, मैं थोड़ा छोटी कंपनियों में खेलता हूँ, मैं बड़ी में नहीं खेलता। सॉवरेन हम सारी कंपनियां कवर करते हैं जो हमें स्ट्रॉन्ग बिजनेस लगते हैं, चाहे वो बड़ी हो चाहे वो छोटी हो, 10-15 हज़ार करोड़ तक हम सारे कवर करते हैं। मतलब मेरा मतलब है कि आप जो भी पोजीशन ले रहे हो ट्रैक कर रहे हो, हम भी उसको ट्रैक करके हम फिर से पढ़ाई करके फिर इन्वेस्ट करने के लिए, वैसा मतलब उस हिसाब से प्लेटफॉर्म लेवल पे नहीं करूंगा वो, मतलब स्पेस मैंने बोल दिया बट प्लेटफॉर्म लेवल पे मैं इन्फ्लुएंस नहीं करना चाहता बेसिकली अपनी पोजीशन और को। हां हां वो समझता हूं मैं, लेकिन मतलब अब जो आप जो ट्रैक करते हैं वो भी हम ट्रैक करके फिर पढ़ाई करते हैं, फिर हम भी हमारे को भी कन्विक्शन आ जाता है तब हम लगाते हैं, मतलब उस हिसाब से पूछ रहा था। करेक्ट, थैंक यू। आदित्य जी, एक मैंगलोर केमिकल फर्टिलाइजर, उस पे आपके क्या विचार हैं, और DCW लिमिटेड, ये सारे साइक्लिकल हैं। सी, मैं साइक्लिकल्स में इन्वेस्ट ही नहीं करता, तो एज अ रूल आई डोंट इन्वेस्ट इन केमिकल फर्टिलाइजर फार्मा, जहां भी मार्जिन वेरिएबल है ना, जो मुझे जब मुझे समझेगा नहीं कि अगला रिजल्ट क्या आएगा, मैं वहां पे इन्वेस्ट नहीं करता। मुझे हाई प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए कि मैं अगला रिजल्ट गेस कर पाऊं। अगर फर्टिलाइजर केमिकल फार्मा में तो कंपनी का मालिक भी अगला रिजल्ट गेस नहीं कर सकता, तो हम तो क्या ही करेंगे, राइट? तो इसलिए मैं पर्सनली इन स्टॉक्स में आई डोंट रियली इन्वेस्ट, मतलब पर्सनली मैं किसी भी फर्टिलाइजर बिजनेस हो गया, केमिकल हो गया, टेक्सटाइल हो गया, जहां भी मार्जिन वॉलेटाइल है मैं वहां पे इन्वेस्ट नहीं करता एज अ रूल, राइट? लेकिन इस मार्केट में डिसेंट वैल्यूड स्टॉक्स मिलने ही मुश्किल है, तो ये सेफ्टी नेट के लिए इस वैल्यूएशन मतलब इस मार्केट लेवल पे ठीक है आपके हिसाब से? मिल जाएंगे। आपने सॉवरेन के वीडियोस देखे, आपने इन्वेस्टिंग सीखी है सॉवरेन से? नहीं, अभी तो नहीं। हाँ, तो आप वो वीडियो देख लीजिए, मतलब ये सारे साइक्लिकल, ये इन्वेस्टिंग के लिए होते ही नहीं है, तो आपको ये स्टॉक्स तो देखने में नहीं चाहिए, ट्रेडिंग के लिए होते हैं। अगर आप ट्रेडर है तो बात अलग है, तो आप इसमें ट्रेड वगैरह कर सकते हैं, बट आप सॉवरेन की वीडियोस देख लीजिए, फ्री है वो, उसमें कोई चार्ज भी नहीं है। और तो आप वो वीडियोस देख लीजिए, सॉवरेन की वेबसाइट पे हैं दो वीडियोस, उसमें मैंने इन्वेस्टिंग सिखा रखी है कैसे करनी चाहिए, 5-6 घंटे के, आप देख लीजिए, आप सीख जाएंगे, आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि आपको साइक्लिकल में पैसा नहीं लगाना चाहिए, वो लॉन्ग रन के लिए अच्छे स्टॉक्स नहीं होते। तो आप स्टील कंपनीज को भी साइक्लिकल में नहीं खरीदते? स्टील कंपनी साइक्लिकल होती है, उनको नहीं खरीदना चाहिए, अगेन वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स नहीं होते। सेल का प्राइस जो आज से 20 साल पहले था ना, आई थिंक उतना ही मोटा मोटी आज भी है, सेल ने 20 साल वो ठीक है, तो उसमें और भी फैक्टर्स हैं, जैसे मान लो जिन कंपनीज में डेट जो है, पहले वो काफी डेट में थी, फिर कैपेक्स है, अब डेट रिडक्शन हो गई है, तो वहां पर वैल्यू अनलॉकिंग के काफी चांसेस हैं। सपोज किसी के पास माइंस के लाइसेंस बहुत आगे तक पड़े हैं, राइट? और बाकी कंपनीज से, हाँ मैं आपको एनीवे सिंपली उसमें बता देता हूँ, अगर प्रॉफिट नहीं बढ़ेगा तो प्राइस नहीं बढ़ेगा, चाहे आपके पास कोई भी लाइसेंस हो कुछ भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, प्रॉफिट बढ़ेगा तो प्राइस, प्रॉफिट नहीं बढ़ेगा तो प्राइस। इन्वेस्टिंग सिंपल है, आपको गेस करना है किसका प्रॉफिट बढ़ने वाला है। सेल का प्रॉफिट घूमता रहेगा क्योंकि वो साइक्लिकल है, कभी वो बढ़ जाएगा कभी वो गिर जाएगा, 20 साल में उसका प्रॉफिट कुछ खास मतलब वही चेंज नहीं करेगा, तो साइक्लिकल में लंबे समय में पैसा नहीं बनता है। तो आप वो वीडियोस देख लीजिए, और ये साइक्लिकल पे इन्वेस्टिंग मत कीजिए, बाकी आपकी मर्जी है, साइक्लिकल से पैसा नहीं बनता है, साइक्लिकल लॉन्ग रन इन्वेस्टिंग के लिए नहीं बने होते, ठीक है? हाय आदित्य। हाय आदित्य, एक चीज पूछना था आपको कि ये डू यू नो एनीथिंग अबाउट द प्रेफरेंशियल दैट्स बीन रेज्ड बाय दिस ASM टेक्नोलॉजीज, कुछ इसमें अभी रिसेंटली लास्ट वीक ही हुआ है।
हाँ उसमें तो मुकुल महावीर अग्रवाल इसमें भी कुछ हाँ मुकुल महावीर अग्रवाल का भी नाम है उसमें एएसएम टेक्नोलॉजीज के प्रेफरेंशियल हाँ कुछ सेमीकंडक्टर वाला कुछ अनाउंसमेंट आ रहा है क्या इसमें पता नहीं मतलब आई थिंक फाइलिंग पढ़ना पड़ेगा अगर फाइलिंग में नहीं डेटा है तो मालूम नहीं बट हाँ फाइलिंग में तो क्रिप्टिक ही है कुछ जनरल न्यूज नहीं है लेकिन प्रमोटर हैज पुट 50% ऑफ द मनी सो व्हिच इज लाइक क्वाइट अ बिग अमाउंट लाइक 80 करोड़ टाइप्स दिया है उसमें ठीक कुछ तो कर ही रहे होंगे आई एम श्योर मतलब आई थिंक स्टॉक भी डबल हो गया और प्लस प्रेफरेंशियल भी आया है तो कुछ तो अच्छा पक्का कर ही रहे आई डोंट थिंक पब्लिक को मालूम है तो अब वो क्या कर रहे हैं वो किसी को मालूम है नहीं बट कुछ अच्छा तो कर रहे हैं पक्का तो वो देखना क्योंकि सेमीकंडक्टर का लगता है कुछ अनाउंसमेंट्स आने वाले हैं एक आरआईआर का भी अभी रेज हुआ है पैसा दे हैव रेज मनी एंड दे हैव गॉट मनी फ्रॉम मतलब कंफर्मेशन फ्रॉम ओडिशा गवर्नमेंट आल्सो टू दैट दे विल पुट इन 25% एंड सेंटर से अप्रूव हुआ तो 50% वहां से मिल जाएगा 25% ओडिशा दे रहा है सो दे आर आल्सो मोर ऑर लेस वहां पे भी कुछ होने वाला है आई थिंक करेक्ट Hi, something interesting is definitely happening in ASM. What is it? I don't think anyone knows. I'm sure the HNI investors know, but I don't think any of us know. ठीक है. And then, do you know anything about ये Karnex? Like, उस पे कुछ update है? Karnex वो जो railways and Kavach वाला. See, Karnex again. I think मतलब see, I've been hearing the story from a long time. That something good will happen. And the valuations are also very premium. But again, nothing good is happening. So numbers are bad. Khara bhi hai. Let's see if December mein something happens. But again, matlab, of course, I think the noise is there that something good will happen. But wohi hai, I prefer numbers. But that is why we haven't really covered this company in Sovereign as well. I'm sure something good is happening. Tabhi puri dunia bolti rehti. But again, I think it's just a bet till we actually see the numbers, right? So we don't really know what's happening. So. Like just seeing whether like you know anybody in the forum also like knows anything ki matlab kyunki ha kafi din se chal raha hai uska like and then with all the railways upgradation and everything so that was one and last question like aap jo ye preferential lete hain like felix ka bata rahe the so like iska process kya hota hai like matlab how do you just reach out to the promoter and kind of say you're interested or like how do you kind of like join such deals sure to maine avg ka bhi liya hai avg mein kya tha ki ek jo ek bande the preferential part le rahe the unhone mere ko bola ki yaar main le raha hu tumhe lena hai kya तो उन्होंने मेरे को रीच आउट किया मैंने कहा मेरा भी इंटरेस्ट है तो उन्होंने फिर मतलब फिर प्रमोटर से बात किया कि यार इनको भी लेना है तो मैंने कहा ठीक है मतलब प्रमोटर भी ठीक था दे वर आल्सो हैप्पी आई वाज आल्सो हैप्पी तो फिर हो गया तो थोड़ा वैसे कनेक्ट से ही होता है अब जैसे एक और कंपनी उसका भी प्रेफरेंशियल की बात चल रहा था तो मेरे को एक और अच्छे अच्छे इन्वेस्टर उन्होंने रीच आउट किया कि आपको लेना है तो मैंने बोला कि अभी मेरे को क्योंकि बड़ी कंपनी थी तो मेरे को इतना इंटरेस्ट नहीं था मैंने मना कर दिया तो वही थोड़ा उसी पे होता है कनेक्ट पे रहता है कि मतलब इफ यू नो समवन हु इज एक्चुअली पार्टिसिपेटिंग इन दैट राइट तो आपका फिर उसके थ्रू हो जाता है अब जैसे निबी करके है निबी में आई थिंक गुना जी ने प्रेफरेंशियल में हेल्प करवाया था तो गुना जी को रीच आउट किया होगा निबी के प्रमोटर ने जब 300 रुपए पे प्रेफरेंशियल हुआ था तो उन्होंने पैसा रेज करवाया तो कोई ना कोई बड़ा इतना इन्वेस्टर इन्वॉल्व होगा जिन्होंने प्रेफरेंशियल करवाया है अब जैसे कॉस्मिक सी आ रहा है उसमें रवि जी ने रवि जी प्रेफरेंशियल में थे राइट अब मुझे नहीं पता स्टार्ट किसने करवाया बट ये जो भी बड़े इतने इन्वेस्टर्स होते हैं राइट इनका मतलब काफी लोग प्रमोटर के टच में होते हैं प्रमोटर को कभी भी फंड रेज करना होता है तो इनको रीच आउट करते हैं हमें भी पता चलता रहता है मुझे भी आइडिया रहता है कि यार कहाँ पे चल रहा है तो अगर मेरे को इंटरेस्ट होता है तो मैं भी ले लेता हूँ बट अगर नहीं होता तो ऑब्वियसली आई स्किप इट राइट तो वही है वो प्रोसेस रहता है कि अगर इफ यू नो समवन तो पता चल जाएगा कुछ में नहीं भी पता चलता क्योंकि यार अब एएसएम है मुझे नहीं पता एएसएम में प्रेफरेंशियल होने वाला था तो वही है कुछ में पता लग जाएगा जहाँ आपका नेटवर्क है नेटवर्क नहीं है तो नहीं लगेगा तो वो थोड़ा Just curious कि कैसे और कुछ minimum amount होता है क्या generally as a rule minimum amount रहता है कि जैसे एक company जो भी pref कर रही थी उसमें minimum amount 45-50 lakh था और plus वो थोड़ी बड़ी company थी मैंने कहा यार मेरे को मतलब बड़ी company में नहीं लगाएंगे इतना पैसा मैं typically छोटी में ही लगाता हूँ मैं 500 से नीचे की company में पैसा लगाता हूँ तो वही है मतलब कनेक्ट के थ्रू रहता है कनेक्ट आपको रीच आउट करेगा तो आप कर सकते हो अगर आप प्रमोटर को जानते हो तो प्रमोटर को डायरेक्टली भी बोल सकते हैं मैं नॉर्मली कम ही प्रमोटर से मतलब हमने तो 35 प्रमोटर से लिया है उनका उनमें से कोई होगा तो ऑब्वियसली दे कैन रीच आउट टू अस बट अदरवाइज कनेक्ट के थ्रू ही रहता है पूरा
समझ गया. और एक लास्ट कंपनी था, प्रोबेबली मेन बोर्ड की कंपनी है लाइक, बट फ्रीडन फार्मा करके एक कंपनी है लाइक, इसका आप कुछ मतलब ट्रैक करते हैं क्या? मतलब हाँ, मुझे तो अच्छी कंपनी लगती है. आई थिंक हमने इसको कवर नहीं किया, हम इसको प्रॉपर्ली कवर आई थिंक शायद एक बार किया होगा, बट इसमें प्रेफरेंशियल भी आया अभी और नंबर भी अच्छे आते हैं इसके, प्लस ज्यादा वॉलेटाइल कंपनी नहीं है, मार्जिन भी स्टेबल रहते, मुझे तो अच्छी लगती है काफी कंपनी. राइट, थैंक यू. थैंक यू. हाँ बोलिए सागर भाई, बोलिए. हाय हाय आदित्य, हाउ आर यू? आई एम गुड, थैंक यू. हाउ आर यू? Yeah, I'm good. Aditya, I work for very early stage investing. I work for a venture capital fund. I was just curious what you guys are doing. Really great job. I keep reading it every day. I'm part of Mumbai Angels, by the way. Great. Have you tried Sovereign? Yeah, I'm your active user. Great. Thank you. Perfect. So overall, now what do you think about Paytm? Because I'm just curious. See, Paytm firstly is a loss-making company. Plus, अभी RBI का जग और RBI, I was talking to a friend who like understands this space well. See, what he is telling me that Paytm got many chances to actually solve this, and they actually didn't really care. I don't know why, but RBI told them many times कि भाई कर लो तुम्हारे लग जाएंगे, नहीं तो कर लो कुछ ठीक कर लो, but उन्होंने नहीं किया. See, getting into the bad books of RBI is not a good thing. Regulatory uncertainty is the मतलब बहुत tricky part in the business. Anyways, वो loss making है. प्लस रेगुलेटरी अनसर्टेनिटी है, तो मुझे तो वही लगता है कि यार इतनी सारी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी अवेलेबल है, क्यों जाके कोई लॉस मेकिंग कंपनी में लगेगा ना. मतलब आप सोचो, आईपीओ में जैसे 2000 पे लिया था, वो आज भी बेचारा सोच रहा है कि यार मतलब 2000 पे लिया, 4 साल हो गया है, आज भी 75% डाउन है. तो वही है, मतलब लॉस मेकिंग कंपनी में नहीं रहना चाहिए. मतलब जब प्रॉफिट मेकिंग कंपनी अवेलेबल है तो क्यों हम लॉस में जाए ना. तो वही है, मेरे को तो दिक्कत ही लगता है. प्लस दिस रेगुलेटरी अनसर्टेनिटी इज अ बिग डील. आरबीआई एक्शन इज नॉट अ स्मॉल एक्शन. This will take some time to solve. तब तक दिक्कतें आएंगी बिजनेस को. So I think looks tricky to me. Not a big fan. Aditya, some more things. I love the app. I'm also a very good user, avid user of the app. But business wise, investment wise, not a big fan. So I just wanted to know, because budget अभी announcement हुआ है, and what are the sectors that you would be keen on? I'm really keen on EV because we do early stage investing. I'm keen on EV as a segment. Keen on agriculture. Definitely. Right. A lot of other hot segments like the futuristic segments, right? Like semiconductor is one. Right. See, so I'm also all these, right? Semiconductor, EV, defense, then your green energy, all sectors which are written in the sovereign discovery platform, right? 5G, I am bullish on all of them. So I think all these sectors which are in very nascent stages, they will do very well. So EV, I own Gensol for quite some time. I think it's a good EV play. Clean energy, I don't think I have a lot of stocks. I have some stocks, but not a lot of stocks. My portfolio is entirely built on actually. ये जो आपने sectors बोले, यही मेरे को भी अच्छे लगते हैं. I think these are all good sectors. Yeah. And also like Satya Nadella announced that $5 trillion. अगर India will become a $5 trillion economy, then like 10% of food, it would be AI. Right. So I'm also bullish on AI. Okay, I just wanted to know what are some good stocks that I can, you know, evaluate AI में. AI में ना बहुत ज़्यादा stocks हैं नहीं इंडिया में. I think Cigniti थोड़ा बहुत AI में काम करता है या new age tech में काम करता है. Cigniti हो गया, ये Dynacons हो गया. ये भी ज़्यादा I don't think इनका कोई खास होगा रहेगा. तो AI में मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा stocks हैं इंडिया में. I think कमी है काफी जो proper AI में काम करता है. NetWeb देख सकते हैं. NetWeb देख सकते हैं for AI. हाँ, NetWeb है AI में, करेक्ट. उसका वो हाई एंड कंप्यूटिंग है NetWeb. अगेन वैल्यूएशन थोड़े खराब है, बट आई थिंक नंबर्स वगैरह डिसेंट है, काफी अच्छे और डिसेंट नंबर्स. खैर इस बार तो मतलब एवरेज ही है, क्योंकि लास्ट ईयर के कंपैरिजन में देखें तो इतना ग्रोथ नहीं है. हाँ, बट ठीक ठाक, आई थिंक डिसेंट बिजनेस अकॉर्डिंग टू मी. या एनीवे, या वी कैन टेक द नेक्स्ट स्पीकर. हेलो, हाय आदित्य. I just wanted to know about Inox Wind. They were in losses for last 5 years. Currently, their results are in profit. So how do you see them in next 5 years? See, Inox as a sector, I think wind energy, I'm really bullish on. I really like wind energy as a sector. I think the sector will do well. And clearly, they started doing well also, right? But I think the valuations are not great. The market knew, right, that they will post good numbers. So the market already rallied. I think the valuations are really, really bad.
in terms of sector, I think the sector will do really well. According to me, the company will also do really well, but the valuations are not good, according to me. मतलब ये सारा जो अच्छा result आया है factored in है stock price के अंदर. Market को पता था अच्छा result आएगा, आ भी चुका है. अगला result भी अच्छा आएगा मेरे हिसाब से, but ये सारा काफी कुछ factored in है, valuations बहुत sky high है according to me. Okay, and there was another company which I was following, Silchar Technologies. It is already very high, but I think it is good for entering right now as well. So what do you think about that? See, I think it's a good business. It is constantly posting good numbers. This result was also very good. And they're also increasing their capacity by 80%. According to me, it's a very strong business. Whether you should enter it or not, that I'll not comment. But I think it's a very good business. Silchar ko toh maine apne pichle 2023 ki list mein dala tha as my top stock. और वो तो वहां से 6 गुना हो चुका है. तो मतलब मैं तो एक साल से ही ट्रैक कर रहा हूं इसको. आप मेरी लास्ट ईयर की लिस्ट भी देख सकते हो, जुलाई 23 की. एक्चुअली मैं आपको ये साल ही फॉलो, मतलब अभी लास्ट महीने ही फॉलो करने लगा जब मेरे मैनेजर ने आपके बारे में बताया. तो आई जस्ट वांटेड टू नो अबाउट दैट. सो अच्छी कंपनी का तो अच्छा बिजनेस लगता है. आई थिंक इट्स अ वेरी गुड बिजनेस, स्ट्रांग बिजनेस एंड डूइंग वेरी वेल, लुक्स वेरी गुड टू मी. ओके, थैंक यू. आदित्य जी, एक और क्वेश्चन. कॉर्पोरेशन के ऊपर आप मतलब व्हाट्स योर टेक ऑन कोस्टल कॉर्पोरेशन, बिकॉज़ रिसेंटली दे हैव डन लाइक लास्ट 2 इयर्स अगो दे हैव डन अनाउंस इथेनॉल कैपेसिटी ऑफ 200 केएलपीडी एंड आई थिंक इन दिस क्वार्टर दे आर गोइंग टू कमर्शियलाइज. सो आई थिंक आई मीन दे केप्ट इन अराउंड इन्वेस्टमेंट ऑफ 200 क्रोर्स. आई मीन द मार्केट कैप इटसेल्फ इज 300 टू 400 क्रोर्स एंड दे हैव डन देयर शिप प्रोडक्शन डबल देयर कैपेसिटी. So, and they, recently I came through across the management interview. They were telling like 3x revenue in this FY25. Mm-hmm. So, they are making 400 to 500. So, they're telling like 1200 crores of top line in this FY25. Mm-hmm. So, looks interesting. And promoters also increased their stake from 32 to 42. I mean, from 2 years if you take. Mm-hmm. So, hello? What's your take? Like everything looks good, but... खराब पे खराब नंबर ही दे रहे हैं. तो आई होप की वो जल्दी नंबर देखना चालू हो जाए. अभी तक तो मतलब खैर एक बार थोड़ा जाए, तीन चार अगर हम वैसे एड करें थी नेक्स्ट ईयर जब नेक्स्ट क्वार्टर आएगा और अगर करेंट रन रेट से चले तो इनका 3-12 करोड़ तो इनका 15 करोड़ का पैट हो जाएगा नेक्स्ट क्वार्टर के बाद. 15 करोड़ पे इनका पी रहेगा कुछ 20 का 25 का. तो वैल्यूएशन वाइज तो देखो डिसेंट कंपनी है क्योंकि इनका जो -9 है उड़ जाएगा राइट, क्योंकि मार्च का चेंज हो जाएगा. तो आई थिंक वैल्यूएशन वाइज अच्छी कंपनी है और एसेट बेस भी इनका बड़ा है. तो आई थिंक लुक्स डिसेंट टू मी, अगेन लुक्स लाइक अ स्ट्रांग बिजनेस अकॉर्डिंग टू मी. प्लस CWIP भी अच्छा है, लुक्स स्ट्रांग टू मी. इथेनॉल से ही कुछ 30 करोड़ तक कुछ कर लेंगे वैसा बोल रहे पैट के ऊपर. अच्छा, तो श्रिम्प और बिन अभी क्या हो रहा है, मतलब इक्विडोर में कुछ सिचुएशन अलग ही हो रहा है, मतलब स्टेबल गवर्नमेंट नहीं है वहां पे, गवर्नमेंट सब्सिडीज भी कम करे तो यूएस में ये श्रिम्प का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा राइट. और यूएस में कुछ लॉ सूट चल रहा है कि दे वांट टू मेक एंटी डंपिंग ड्यूटी फ्रॉम इक्विडोर एंड इंडोनेशिया बिकॉज दे आर डंपिंग श्रिम्प इन द यूएस राइट. तो उस हिसाब से भी देखे तो ये श्रिम्प को बहुत कुछ अच्छे दिन आने वाले हैं राइट. और ये इथेनॉल कुछ कैश फ्लो के मीन लाइक इट मे एक्ट लाइक कैश फ्लो टू द कंपनी राइट. हां नहीं, मुझे अच्छा ही लग रहा है. सो दैट्स व्हाट आई थिंक इट्स अ स्ट्रांग बिजनेस सर. ये एक क्वेश्चन है, इथेनॉल में इज लाइक हाउ मच मार्जिन दे विल मेक इथेनॉल कंपनी, 10% मार्जिन? और आप उसमें देख लो ना, BCL इंडस्ट्रीज देखो, BCL भी इथेनॉल में ही है राइट. BCL का ऑपरेटिंग मार्जिन 10% या और नेट मार्जिन आपका 5% है. तो 5% नेट मार्जिन मान लो 10% रुपए मान लो मोटा मोटी. ओके, या थैंक यू. ओके, हां बोलिए. हेलो, हां बोलिए. हां बोलिए वीर भाई, बोलिए. हाँ जी बोलिए.
सर मेरा क्वेश्चन है, एक तो ये निर्माण एग्रीम ने जो है पहले ये फंड रेस का नोटिफिकेशन दिया और फिर अभी कैंसिल कर दिया, तो आपका हाँ. क्या मतलब लगता है निर्माण एग्री को लेकर के, मतलब अभी किसी अभी अच्छी कंपनी अभी भी है? फिर वो कैंसिल करना अच्छी बात तो नहीं होती, बुरी बात ही होती है. अब कैंसिल तो नहीं करना चाहिए था, अब कर दिया. बट मैं तो इन्वेस्टेड हूँ, मैं तो काफी नीचे से इन्वेस्टेड हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं लगता है. मैं तो जब तक नंबर नहीं आएगा खराब तब तक मैं नहीं करूंगा. अभी वैसे भी दो दिन में रिजल्ट दे रहे हैं, नंबर खराब आएगा तो मैं सोचूंगा कि यार क्या नंबर खराब आ गया. तो वही है, क्या कहते हैं, मतलब मुझे तो ठीक ही लगता है, मुझे कोई दिक्कत नहीं लगता है. और सर दूसरा क्वेश्चन ये है कि ये जो सोलर पैनल की कंपनियां है, अभी ये जो पीएम सूर्योदय योजना आई है, तो फिर अभी इनके काफी वैल्यूएशन हाई है, पर अभी और ग्रोथ देख रहे हैं क्या आप इनमें? सी सोलर पैनल में कौन से प्रोडक्ट्स, इंसुलेशन है, और अभी एक एलपेक्स करके कंपनी का आईपीओ है, वो भी लिस्टिंग होने वाली है. अच्छा हाँ, एलपेक्स सोलर ना, हाँ हाँ हाँ, वो भी अच्छा बिजनेस है. हाँ तो मतलब सी सोलर कंपनीज मुझे अच्छी लगती हैं, मतलब आई थिंक सोलेक्स के नंबर्स मुझे कभी अच्छे नहीं लगे क्योंकि काफी खराब नंबर्स दिए थे. इंसुलेशन है तो अच्छे नंबर्स भी पोस्ट किए हमेशा, और एलपेक्स सोलर भी अच्छी कंपनी है, काफी ग्रोथ है उसमें, तो मेरे को अच्छे बिजनेस ही लगते हैं, कोई दिक्कत नहीं. ओके सर, मैं आपका वैसे सॉवरन का मेंबर हूँ, तो सर एक सजेशन देगा कि आप एक सॉवरन के जो मेंबर है उनके लिए भी एक स्पेस कर लिया करिए, क्योंकि यहाँ पे कभी कभी मतलब बोलने का मौका, सवाल पूछने का मौका नहीं मिलता. हाँ एक्चुअली वही दिक्कत आ रही है. मैं बेसिकली हमने टेक बना रहे हैं कि हम सॉवरन के ऐप के अंदर स्पेस कर लिया करेंगे, तो अभी हम वो बना रहे हैं. आई थिंक वो 5-6 महीना लगेगा, फिर ये सॉल्व हो जाएगा. तो हम अपनी ऐप के अंदर एक ट्विटर बना देंगे, अपना ट्विटर चल रहा होगा हमारे ऐप के अंदर, तो वो हम बना रहे हैं. अभी हमारा कम्युनिटी भी लाइव हो जाएगा ऐप के अंदर, तो जो अभी अभी तो व्हाट्सएप पे चलता है राइट, तो वही सारा ऐप के अंदर आ जाएगा, तो वो सब कुछ ऐप के अंदर आ रहा है. थैंक यू सर. हाँ हाँ, तो ये थोड़ा सा अभी दिक्कत है थी. अभी क्या है कि आप देखेंगे तो मतलब इस टाइम में मेरे पास 82 रिक्वेस्ट है, और 82 बड़ा नंबर है, और मुझे खुद को नहीं पता कौन यूज कर रहा है कौन नहीं कर रहा है. ट्विटर पे तो बता पाना मुश्किल ही है, तो ऑफ कोर्स मतलब मेरा कोशिश यही रहता है कि जो यूज कर रहे हैं उनका थोड़ा ज्यादा हो रहा है, बट मतलब इट इज वेरी इंपॉसिबल फॉर मी टू अंडरस्टैंड हु इज वो करे राइट. एक मैं कोशिश करूंगा कि पहले जैसे मैं क्लासेस लेता था राइट, जो मैं बहुत फ्रीक्वेंटली ले रहा था, जो मैंने बंद कर दिया है, अभी थोड़ा सा हम और थोड़ा चालू कर देंगे थोड़े टाइम में. एवरी फोर्टनाइट मैं 1-3 घंटे का डाउट सेशन लिया करूंगा, हर 15 दिन में 1-3 घंटे का सेशन, तो वहां पे भी फिर हमारा इंटरेक्शन हो जाएगा. और जब व्हाट्सएप पे भी जो ग्रुप बने हुए हैं उस पे भी आप आ सकते हैं थोड़ी थोड़ी देर के लिए. वो अरे वो बहुत सारे हैं, वो तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि वो उसमें बेसिकली आई थिंक 10-15 ग्रुप्स हैं, वो जो फैमिली वाले ग्रुप्स हैं, तो वो तो बहुत ही दिक्कत रहेगा. मतलब वो फिर क्योंकि कंपनी भी हमें रन करना है, तो उसमें दिक्कत रहता है. आई थिंक क्लासेस में कर लूंगा एक सैटरडे पे, और हमारे सॉवरेन के अंदर हम टेक बना रहे हैं तो सॉवरेन के अंदर स्पेस हो जाएगा. व्हाट्सएप थोड़ा ट्रिकी रहता है, मैं बीच में कभी कभी देख लेता हूँ, बट ज्यादा मैं देख नहीं पाता. ओके सर. ठीक है. हाँ जी बोलिए. I'm a sovereign member actually. हाँ जी बोलिए. I would like to ask about Kalyani Castex for long term view. सी अभी हम कल्याणी के प्रमोटर से भी मिले थे. मेरे को तो मतलब आई थिंक इज अ वेरी स्मार्ट गाय. ही हैज गुड एक्सपीरियंस, ही हैज वर्कड विद रेलवेज हिज लाइफ हिज एंटायर लाइफ, एंड ही इज वेरी इंटेलिजेंट एज वेल, और प्लस कंपनी के नंबर्स भी अच्छे हैं, कंपनी एक्सपेंशन भी अच्छा कर रही है, तो मुझे तो काफी अच्छा बिजनेस लगता है. मुझे तो काफी स्ट्रॉन्ग बिजनेस लगता है कल्याणी का, नंबर्स भी उनके अच्छे हैं, मुझे तो काफी बढ़िया लगता है बिजनेस. क्या one more question about Catsys and Avigil Logistics. कौन सा? Catsys and Avigil Logistics. ठीक है, Catsys अगेन मेरे को अच्छा लगता है, मैं इन्वेस्टेड भी हूं और मैं लॉस में भी हूं, तो मतलब मैं मेरा average is somewhere around 240 to 45, और मैं अभी 20% मतलब 10% लॉस में हूं, तो which I am fine with. और मेरा अच्छा पोजीशन है उस पे, तो मतलब अब कल को रिजल्ट खराब आएगा तो ऑफ कोर्स मेरे को भी लॉस हो सकता है, बट मुझे तो अच्छा लगता है बिजनेस. आई डोंट सी एनी प्रॉब्लम विद द बिजनेस. या एंड इता डू यू ट्रैक जुबिलेंट इंग्रेविया? I don't track it. I think it's a commodity. Again, I think वो जितना मुझे पता है commodity company है, numbers check कर लेते हैं एक बार. तो वैसे तो margins stable इसके, but again थोड़े numbers खराब हो रहे हैं, profit margin गिर रहा है, मतलब operating profit गिर रहा है. So not a big fan. मतलब numbers तो गिर रहे हैं, so not a big fan. Okay. Thank you, Aditya. Yeah. Thank you. And all those who haven't tried Sovereign, right? So I think you can. सी पहले तो मैं बोलूंगा कि आप इन्वेस्टिंग सीख लीजिए. इन्वेस्टिंग सीखना तो सॉवरेन में तो कोई चार्ज नहीं है. आप हमारी वेबसाइट पे जाइए, हमारी वेबसाइट में 2 वीडियोस है सॉवरेन एजुकेशन में, वो आप दोनों देख लीजिए, कोई चार्ज नहीं है. आप इन्वेस्टिंग सीख लीजिए, ठीक है? उससे आपको समझ आ जाएगा कि साइक्लिकल में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए या साइक्लिकल ट्रेडिंग के लिए होता है. आपको क्या सोच के इन्वेस्टिंग करनी चाहिए, प्रॉफिट बढ़ेगा तो प्राइस बढ़ेगा,
प्रॉफिट क्या होता है, वैल्यूएशन को कैसे समझना चाहिए, प्रॉफिट अपटेन, गुड वैल्यूएशन, इन्फॉर्मेशन का यूज कैसे करना है, फ्यूचर इन्फॉर्मेशन, एचएनआई बाइंग को कैसे यूज करना है, सेक्टर के कैसे वो करना है, तो हमारा पूरा फ्रेमवर्क है, आप उसको सीख लीजिए, फ्री वीडियोज है. और बाकी एंड आप अभी देख ही रहे हैं, बहुत लोग यूज करते हैं, 8000 से ज्यादा लोग यूज कर रहे हैं इस टाइम पे सॉवरेन, और ये नंबर एक साल पहले जीरो था, हमने एक साल पहले कंपनी स्टार्ट की है, एंड बाय दिस ईयर आई थिंक वी विल बी अमंग्स द लार्जेस्ट इन इंडिया, मेरा जो अकॉर्डिंग टू मी आई थिंक बाय ईयर एंड वी शुड बी द लार्जेस्ट इन इंडिया. सो आई थिंक इट्स अ गुड प्लेटफॉर्म, इट इज बीइंग ट्रस्टेड बाय अ लॉट ऑफ पीपल, पीपल हैव बेनिफिटेड फ्रॉम द प्लेटफॉर्म. It is not a recommendation company. It's a pure information company. We share information which is important according to us with our readers. Readers are supposed to take, understand the information and interpret the information and use it in case they want to. हम जैसे किसी कंपनी को बड़ा ऑर्डर मिला है तो वो डेटा हम अपने यूजर्स को प्रोवाइड करते हैं, या कहीं फंड रेज चल रहा है वो डेटा हम प्रोवाइड करते हैं, या कहीं एचएनआई बाइंग चल रहा है, हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स खरीद रहे हैं तो वो डेटा हम प्रोवाइड करते हैं. तो इस टाइप का डेटा सारा सॉवरेन के अंदर रहता है. हमारा न्यूज़पेपर हर रोज आता है, पिछले एक साल से हर रोज रात को 8-9 बजे के करीब आ जाता है न्यूज़पेपर, बहुत लोग पढ़ते हैं. हमारे डिस्कवरी प्लेटफॉर्म में एक ही झटके में आप देख सकते हैं किस कंपनी के अच्छे रिजल्ट आए हैं, कहाँ पे लार्ज ऑर्डर्स हैं, कहाँ पे एचएनआई बाइंग चल रहा है. हम प्राइम आर्टिकल्स लिखते हैं, हम प्रमोटर इंटरव्यू करते हैं, हम 35-40 प्रमोटर से मिल चुके हैं, तो आप प्रमोटर जो बोल रहा है, जो कि रिटेल इन्वेस्टर्स को एक्सेस नहीं होता, वो भी हमारे यूजर्स हैं वो एक्सेस कर पाते हैं जो भी प्रमोटर ने बोला होता है. तो सारा डेटा है सॉवरेन में, इट्स अ प्योर डेटा कंपनी. इट विल हेल्प यू आइडेंटिफाई गुड कंपनीज विच आर डूइंग गुड वर्क. बाकी फिर देन यू हैव टू लर्न इन्वेस्टिंग एंड इंटरप्रेट द डेटा. तो आप इन्वेस्टिंग फ्री में सीख लीजिए, वो तो उसमें तो कोई चार्ज ही नहीं है. बाकी जिससे सॉवरेन ट्राई करना है वो हमारी वेबसाइट ऐप पे ट्रायल ले सकता है. हमारा ट्रायल 1000 रुपए का है 2 महीने के लिए, और हमारा फुल एक्सेस जो है जो एक साल का है वो 5000 का है पूरे एक साल के लिए. तो 2 महीने का 1000 है और पूरे साल का 5000 है. वेबसाइट पे आप जा सकते हैं sovereign.com, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं. ठीक है, आई विल टेक मोर स्पीकर्स एज वेल, वन सेकंड. I have one more question about engineering. Actually, I entered this talk in 2021. It's a peak. Now, I'm in actually 35-40% loss. So, in this kind of situation, ट्रिकी है. देखिए, भगवान भरोसे कंपनी है, मतलब कल को चल भी जाएगी, पता नहीं. ट्रिकी है, सीए साइक्लिकल है, भगवान भरोसे है, कोई किसी को नहीं पता कब क्या करेगी. कल को मार्केट अच्छा होगा, चल भी जाएगी, तो वही है, थोड़ा ट्रिकी है. आई थिंक आप लर्निंग ही ले सकते हैं, कब चलेगी मुझे नहीं पता, कभी ना कभी तो चलनी चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि मार्जिन कभी ना कभी नॉर्मलाइज होंगे, कब होंगे पता नहीं. आगे मतलब लॉन्ग रन के लिए वही है कि साइक्लिकल मत किया किसी ने. आई थिंक दैट्स द लर्निंग वी कैन ड्रॉप. ओके, थैंक यू, थैंक यू सो मच, थैंक यू. Thank you. Yeah. Hello. हाँ जी, बोलिए बोलिए. Thank you for giving me this opportunity, Aditya. मुझे एक चीज आपसे पूछना है, as a general, like अगर आप financial companies को देखोगे तो मतलब अभी जैसे इंडिया एक कंज्यूमर बेस्ड इकोनॉमी बन रहा है धीरे धीरे, तो आप financial company को mostly NBFC को कैसे देखते हो आगे, मतलब future का growth और कैसा रहने वाला है? देखिए, इंडिया ग्रो करेगा तो एनबीएससी भी ग्रो करेंगी, मतलब बैंक्स भी ग्रो करेंगे, एनबीएससी भी करेगा, माइक्रो फाइनेंस भी करेगा, क्योंकि ग्रोथ के लिए क्रेडिट भी चाहिए होता है, पैसा चाहिए होता है, सबको बोरोइंग करना पड़ेगा. सारी ये सारा सेक्टर भी अच्छा ग्रो करेगा और ग्रो कर भी रहा है. आप माइक्रो फाइनेंस देखेंगे अच्छा ग्रोथ कर रहा है, एसएमई लेंडिंग अच्छा ग्रो कर रहा है, आपका नॉर्मल बैंक भी अच्छा ग्रो कर रहा है, तो मुझे तो अच्छा सेक्टर ही लगता है इन दिस फेज ऑफ द इकोनॉमी जहाँ पे हम हैं, जहाँ हम 3 trillion से 6 trillion तक जाएंगे. आई थिंक ये पूरा एनबीएससी बैंकिंग सेक्टर अच्छा ग्रो करेगा. थैंक यू आदित्य. हेलो आदित्य जी, आवाज आ रही है आपको? हाँ जी, बोलिए बोलिए. हाँ जी, एक्चुअली मैंने एक कंपनी में इन्वेस्ट कर रखा है, मुझे इसका नाम है टेक नाउ ग्रीन सॉल्यूशंस, तो इस कंपनी के बारे में आपको क्या लगता है? सी, हमें तो अच्छी कंपनी लगती है, हम सॉवरेन में कवर भी करते हैं टेक्नो ग्रीन को, तो मुझे तो अच्छी कंपनी लगती है. आई थिंक ये लोग अच्छा काम कर रहे हैं. वैल्यूएशन थोड़े स्ट्रेच्ड है, इसलिए ऑब्वियसली कंपनी कंसोलिडेशन में है, बट नंबर्स इनके अच्छे आए हैं और अच्छा ग्रोथ है, मुझे तो अच्छा बिजनेस लगता है काफी. आई थिंक इट्स अ वेरी स्ट्रांग बिजनेस अकॉर्डिंग टू मी. थैंक यू सर. या हेलो आदित्य. हां जी, बोलिए. सॉवरेन में आप अलू फ्लोराइड कंपनी है, तो आप रिसेंटली पोस्ट भी हुए थे,
चरण में, अभी उसका रिजल्ट खराब आ चुका है, आपका क्या व्यू है उस पर? देख लेते हैं वो नंबर्स। अच्छा रिजल्ट नहीं है, मतलब खराब रिजल्ट है। और एसेट देखें तो एसेट एक्सपेंशन में नहीं चल रहा है, गिरा है, सेल्स ड्रॉप किया है, आई थिंक ये तो काफी बैड रिजल्ट ही माना जाएगा। मतलब आई थिंक समथिंग थोड़ा मेरे हिसाब से खराब रिजल्ट ही है। वैल्यूएशन थोड़ा डिसेंट है तो शायद थोड़ा सा क्वेश्चन मिलेगा स्टॉक, बट नंबर तो काफी खराब है। समथिंग मतलब whoever has this should think ये क्या है, it's a tricky one, numbers काफी off है। Okay. Yeah. Thank you. Thank you. Hi Aditya, good evening. Good evening, हाँ जी बोलिए। I wanted to ask you about the Felix Industries. मैंने थोड़ा, I'm a sovereign member also. Bondada and Bondada and Core Digital have given me approximately 3x returns. Wow. I wanted to know about Felix. I've bought it at a high price. So what are your views about it? See, Felix valuations are very bad right now. I think it's a strong business for the long run. I think 180 pe preferentially kiya, so 180 is a strong support, but valuations are very bad right now. So wahi hai valuation. Abhi stock up 4 guna ho jayega, 100 ka 4 to ho jayega, to correction to dega hi dega. मुझे लगता है करेक्शन करेगा अभी, और वैल्यूएशन खराब है काफी कंपनी का। कंपनी अच्छी है, बिजनेस अच्छा है, वैल्यूएशन अच्छा नहीं है। ओके आदित्य, एंड वुड यू बी बाइंग एल्पेक्स सोलर? अरे आईपीओ नहीं मिलती, एक तो आप अप्लाई करोगे मिलना है नहीं, और लिस्टिंग पे भी आजकल तो आईपीओ ऐसे मतलब रॉकेट पे लिस्ट होते हैं, मतलब वो तो मून पे लिस्ट होते हैं सारे। तो मैं तो आईपीओ ज्यादा करता नहीं, जब अगर मुझे अच्छा वैल्यूएशन मिलता है तो ही मैं लेता हूं, नहीं तो मैं तो मतलब मुझे भी लगता है कि जहाँ कोई नहीं है वहाँ पे बड़ा पैसा है, तो आई प्रेफर हंटिंग जहाँ पे कोई खास कोई बैठा नहीं है, वो कंपनी जो ज्यादा डिस्कवर्ड नहीं है। आई प्रेफर दोस कंपनीज जहाँ पे ज्यादा लोग देख नहीं रहे, क्योंकि वहाँ पे बड़ा पैसा होता है, वहाँ पे एक बार अगर अच्छा चल गया तो काफी चल जाता है। तो मैं पर्सनली ज्यादा आईपीओ नहीं करता, मतलब आई डोंट थिंक मैंने कोई भी ज्यादा खास आईपीओ इन्वेस्टमेंट किया है काफी समय से। तो मतलब बहुत लोग आ चुके हैं, सबको मालूम है आईपीओ में पैसा है, तो जो लिस्टिंग ही होती है वही सारा वैल्यूएशन गेन तो खत्म ही कर देती है। तो अच्छी कंपनी एल्पेक्स अच्छा करेगी, आई एम श्योर अच्छी लिस्टिंग करेगी, बट आई डोंट थिंक मैं इस टाइम पे लेना चाहूंगा। ओके, देन एनी अदर कंपनीज दैट आर ऑन योर रडार, एज यू सेड कि आप ऐसे कंपनीज देखते हो तो जिसमें ज्यादा भीड़ नहीं होती, तो ऐसी कोई कंपनीज है आपके रडार में जो आप भी ट्रैक कर रहे हो? नहीं, मैं एक्चुअली मैं काफी टाइम से फुल इन्वेस्टेड हूं और मेरे स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो आई डोंट हैव अ लॉट ऑफ रीजंस टू सेल। अब जैसे मेरा पल्स है, पल्स मेरा डबल हो चुका है, शांति से बैठा हूं, मुझे कुछ करने का जरूरत है नहीं। कैट्स से मेरा परफॉर्म नहीं किया, वो मैं लेकर बैठा हूं, वहां मुझे लगता है वो शुड डू वेल, बट ऑफ कोर्स ओनली टाइम विल टेल। मैं निर्माण लेकर बैठा हूं, अच्छा परफॉर्म किया है, आई हैव नो रीजन टू सेल। जेंसोल है, मैं लेकर बैठा हूं, आई हैव नो रीजन टू सेल। तो मैं ज्यादा फ्रेश बाइंग ज्यादा नहीं कर रहा, मेरी फ्रेश बाइंग सिर्फ कैट्स में हुई है और एक अलाकृति करके कंपनी वहां पे हुई, अदरवाइज आई एम नॉट डूइंग मच फ्रेश बाइंग। थोड़ा बहुत ट्रैकिंग ले लेता हूं इधर-उधर, बट आई एम नॉट डूइंग। थैंक यू सो मच। या मेरा वही है, जब खराब रिजल्ट होता है तो मैं पैसा घुमा देता हूं, मेरा लास्ट खराब आया था, मैंने पैसा घुमाया था, वो पैसा मैंने कैचेस में लगा दिया था घुमा के। जो मेरे दो कंपनियां हैं, आई थिंक स्पेक्ट्रम टैलेंट का खराब आया था, सेल पॉइंट का खराब आया था, मैंने पैसा वहां से निकाला था और घुमाकर आपका यहां पे डाल दिया। आपने भी कैचेस और एक कीर्ति नाम से कोई कंपनी खरीदी थी, व्हाट वाज द सेकंड नेम दैट यू सेड? I said Alakriti, Alakriti Securities. Alakriti Securities, okay. Okay, thank you. Yeah. Hello, good evening Aditya sir, good evening. But just one point, mere stocks niche jaate hain, jo ki main clearly bolta hu, mere stocks, so, basically, just going by my woe is not a great idea. I think everyone should do their own research as well. My stocks do go down, I do make losses, and I'm very open about them as well. I did make loss in Spectrum Talent and Cellpoint as well. I will make money also, make big money also in stocks. But only buying on what I'm doing, that's not a good idea. Do your own research. If you don't like it, don't buy it. Do your own diligence. That's very important. Yeah. Aditya sir. Hello, Aditya sir. I am Kiran speaking. I would like to know about two stocks. That is Moltec Packaging, and the other one is Grower and Vale. Can you check the long-term perspective of the stocks? I am holding since long back. I am in good profit. अच्छा बिजनेस ही लगता है, आई थिंक दे हैव डन फेयरली फाइन,
पिछले एक साल में ज्यादा ग्रोथ नहीं आया है, बट आई थिंक ये लोग केपेक्स कर रहे हैं, तो मुझे तो अच्छा बिजनेस ही लगता है. आई डोंट थिंक देयर इज एनीथिंग बैड अबाउट द बिजनेस. मोलटेक पैकेजिंग, इट्स नॉट मोलटेक टेक्नोलॉजीज. हाँ, पैकेजिंग की बात ही मैं कर रहा हूँ. वैल्यूएशन थोड़े खराब थे, उसमें सीडब्ल्यूआईपी है अच्छा, मतलब आई थिंक 382 के एसेट बेस में 34 का सीडब्ल्यूआईपी है, तो एक्सपेंशन में लोग कर रहे हैं. स्टॉक करेक्ट क्यों किया, क्योंकि वैल्यूएशन खराब थे. अभी भी मुझे लगता है थोड़े से ऑफ वैल्यूएशन है, 40 की पी पे पैकेजिंग कंपनीज कम होती है, बट बिजनेस तो ठीक ठाक है. आई डोंट थिंक देयर इज एनीथिंग बैड अबाउट द बिजनेस. इससे बेटर कंपनियां हैं, बट आई डोंट थिंक ये बुरा, अच्छा बिजनेस है मेरे हिसाब से. और ग्रो एंड वेल सेकंड वन वो भी बढ़िया बिजनेस है. प्रॉफिट बढ़ रहा है, ऑल टाइम हाई प्रॉफिट्स पे है, नंबर्स भी बहुत अच्छे पोस्ट किए हैं. मुझे तो अच्छा लगता है, अच्छा बिजनेस अकॉर्डिंग. थैंक यू सर. Good evening, Aditya sir. Good evening. I just wanted your view on KPI Green right now. See, KPI Green तो मैं बहुत ही टाइम से मतलब लिखता रहता हूँ, ऑलमोस्ट 1.5 साल से लिख रहा हूँ. मुझे तो अच्छा बिजनेस लगता है. अभी वैल्यूएशन, अभी कोई वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं बचा है बिजनेस में. 60 की पी पे फेयरली वैल्यूड है. आई थिंक देयर इज नो वैल्यूएशन कंफर्ट, बट इट्स अ गुड कंपनी. आई थिंक the numbers are always good for this company. मतलब it's a good one, but I don't think there's any valuation comfort left in the business. Okay. I think ये तो sovereign 400 रुपए से cover कर रहा है stock को. 400 से हमने 400 पे किया, 800 पे किया. हम लोगों ने 800 पे देखा सर, 800 पे लिया आपके कहने पे. लेकिन अभी सर क्या फ्रेश इस जगह पे ऐड करके मतलब इसको अभी क्या 2-3 साल और रखा जा सकता है, या इसका पीक कब आया था हमारा, इसका और केपी एनर्जी दोनों का, मतलब अभी और कितने साल का गेम है इसमें? जब तक खराब रिजल्ट नहीं आया आपको होल्ड करना चाहिए. तो खराब जिस दिन खराब रिजल्ट आएगा निकल जाना. तो वो कितने क्वार्टर, तो खराब आएंगे एक क्वार्टर दो क्वार्टर, कितने क्वार्टर खराब देखना है, एक क्वार्टर दो क्वार्टर? अगर कोई बहुत खराब रिजल्ट आ गया तो एक क्वार्टर में निकल जाना, अगर एवरेज रिजल्ट आया तो आप दो क्वार्टर देख लेना. तो ये मुझे नहीं लगता इनको कोई बहुत खराब आने वाला है. अच्छी कंपनी है, मुझे लगता है बहुत खराब करेगी. स्टॉक भाग गया तो कंसोलिडेट करेगा, मुझे नहीं लगता अभी चलेगा और ज्यादा, थोड़ा कंसोलिडेट करेगा. बट अच्छा बिजनेस है मेरे हिसाब से. जब बिजनेस में दिक्कत होगी तो डेटा में लिखा जाएगा, तब अभी तक तो अच्छा बिजनेस कोई दिक्कत नहीं. और सर एक और व्यू चाहिए था ये कोडियाक इंडस्ट्रीज के बारे में, ये क्या कैसा प्ले होगा सर, बायोडीजल का क्या स्टोरी है, आपको क्या कितना पोटेंशियल दिखता है इसमें? जी मुझे तो बहुत अच्छा बिजनेस लगता है, ये भी हम बहुत टाइम से कर रहे हैं, तो बहुत अच्छा बिजनेस लगता है. आई थिंक वेरी स्ट्रॉन्ग बिजनेस, नंबर्स इनके अच्छे आते हैं. अगेन अभी मुझे लगता है बहुत वैल्यूएशन कंफर्ट बचा है, स्टॉक अगेन रन अप दिया है, 70 के पी पे बैठा है. हाँ, तो इसका ग्रोथ बहुत अच्छा हो सकता है. वो तो सर ना ऑर्डर बुक इतना है, ऑर्डर बुक तो इसका इतना हेल्दी है कि यहाँ से 4-5 मार्च का जब रिजल्ट डिक्लेयर होगा तो उसमें तो प्रॉफिट 11 करोड़ से डायरेक्ट 40 करोड़ तक हो जाएगा. तो अपना पी तो पूरा करेक्ट हो गया, वो ईपीएस अपना करेक्ट हो जाएगा, ईपीएस बढ़ जाएगा, पी वापस नीचे आ जाएगा. अब वो बात आपकी सही है, क्योंकि ऐसा हो सकता है बहुत अच्छा ग्रोथ आ जाए इसमें और ये पी सस्ता, वो थोड़ा एस्टिमेशन करना पड़ेगा. बिजनेस मुझे बढ़िया लगता है, अच्छा बिजनेस है. तो मतलब इसको रखा जा सकता है 10x 15x स्टोरी बन सकता है. वैद सर भी हैं इसमें, गुणवंत सर. जब तक नंबर आ रहे हैं तब तक तो क्या ही, जैसे नंबर आने बंद हो जाएंगे उसमें स्टोरी भी बंद हो जाए. अभी तक तो सब बढ़िया ही है, नंबर भी देखने. आई थिंक जिसके पास है वो तो आराम से 75,000 शेयर उनके पास ऑलरेडी है और फिर से 12,000 शेयर और लिया तो करेक्ट. और अच्छा बिजनेस है ये, देखिए 800 पे तो प्रेफरेंशियल भी हुआ है, तो 800 से नीचे तो वैसे भी जाने नहीं देंगे स्टॉक को. अच्छा बिजनेस है जब तक नंबर खराब, मुझे तो लगता है. और सर हाँ, उसमें मेरे को एक शेयर करना था सारे प्लेटफॉर्म में लोगों के साथ, मेनली आपके साथ और बाकी लोगों को भी बता दो कि ये मतलब पहली कंपनी नहीं है, बट इट इज वन ऑफ द फ्यू कंपनीज इन विच FII ने स्टेक लिया अभी हाल फिलहाल में. इस क्वार्टर में 1% का स्टेक दिख रहा है, 1,000 करोड़ की कंपनी है सिर्फ, 1% का FII स्टेक आया है पहली बार. ये बहुत बड़ा डेवलपमेंट है. करेक्ट करेक्ट. तो ये सर क्या है, मानूं इसको बहुत पॉजिटिव मानूं ना इसके लिए FII कोई खुद? हां पॉजिटिव, डेफिनेटली पॉजिटिव. ओके सर, ओके सर, थैंक यू सर, थैंक यू, थैंक यू. हेलो बोलिए रिचर्ड जी. मेरा ना एक बहुत जनरल क्वेश्चन है, एंड हाउ डू वी कैलकुलेट वैल्यूएशंस ऑफ द कंपनी, वेदर इट इज ओवर वैल्यूड और अंडर वैल्यूड, इज इट बेस्ड ओनली ऑन पी? सी आप बेसिकली इसमें क्या करना होता है, आपको सेक्टोरल पी देखना होता है कि सेक्टर का पी कहाँ से कहाँ तक है और कंपनी का पी कहाँ से कहाँ तक है. अब अगर आप इस टाइम पे डिफेंस सेक्टर देखेंगे तो आपको 50 से 100 के बीच में पूरा सेक्टर दिख जाएगा. कोई 50 में बैठे, कोई 70 में बैठे, कोई 80 में बैठे, कोई 100 पे बैठे. तो अगर आप 40 में बैठे हो तो आप अंडर वैल्यूड हो, अगर आप 55 पे बैठे हो तो आप वेरी क्लोज टू अंडर वैल्यूएशन हो बट ऑलमोस्ट फेयर वैल्यू टेरिटरी में हो. अगर आप 125 में बैठे हो या 250 में बैठे हो तो आप ओवर वैल्यूड हो. तो आपको सेक्टोरल पी से कंपेयर करना है, और अगर आप उससे नीचे बैठे हो तो आप सस्ते हो, आप ऊपर बैठे हो तो महंगे हो, और बीच में बैठे हो तो आप फेयर वैल्यू की रेंज पे हो. जितना सेक्टोरल पी के लोअर एंड में होता है उतना अच्छा होता है. अगर आप सेक्टोरल के बिल्कुल बीच में बैठे हो तो आप एकदम फेयरली वैल्यूड हो.
अगर आप सेक्टर के एकदम मिडल से थोड़े से नीचे बैठे हो तो मैं फिर भी बोलूंगा बंटर वाले को, मतलब जस्ट टू गिव एन एग्जांपल, 50 से 100 अगर डिफेंस का है, 75 मीडियन हो गया, अगर कोई 56 पे है तो वो सस्ता है मेरे हिसाब से, अगर कोई 75 पे है तो फेयर पे है, कोई 125 पे तो महंगा है. तो आपको सेक्टर से कंपेयर करने और निकालने की आप सस्ते महंगे हो, ये स्मॉल कैप्स में है. अगर आप लार्ज कैप में चले जाते हो, आप हिस्टोरिकल पी रेशियो देखो, अगर आपका हिस्टोरिकल 8-30 का है और आप 40 पे बैठे हो तो आप महंगे हो, आपका हिस्टोरिकल मीडियम 30 का है और आप 15 पे बैठे हो तो आप सस्ते हो. तो उससे आप लार्ज कैप में देख सकते हो हिस्टोरिकल कैसा है, स्मॉल कैप में टोटल से लार्ज कैप में हिस्टोरिकल पी रेशियो. ओके ओके, सो इन केस सम स्टॉक वी आर होल्डिंग एंड इट इज ओवर वैल्यूड, until and unless it gives some bad result, we should keep it, right? It's not an indication to sell. Overvaluation is not an indication to sell. मतलब stock life cycle कैसा होता है? Overvaluation is an indication, don't enter. Don't enter. अगर आप overvaluation में enter कर गए और stock ने खराब result दे दिया, आप loss में चले जाओगे. Right, right. अगर आप fair या under में enter करोगे, वो stock चलेगा, चलेगा, चलेगा. ऐसा हो सकता है stock over पे पहुंच जाए. और पहुंच गया स्टॉक कंसोलिडेट करेगा, बट आप प्रॉफिट में बैठे होंगे, आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा उस कंसोलिडेशन में, आप बोर हो जाओगे देख के स्टॉक को, बट आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा. तो आप बैठे रहो, जब खराब रिजल्ट आए तो आप निकल जाओ, और अगर अच्छा आ गया हो सकता है 2 महीने बाद 1 क्वार्टर बाद वैल्यूएशन ठीक हो जाए, वापस चलना चालू हो जाएगा. हमें ओवर में एंटर नहीं करना है, बट हमें ओवर में बेचना भी नहीं है. ओके ओके, ग्रेट, थैंक यू. एंड वन मोर थिंग, कैन यू गिव योर सजेशंस अबाउट दीपक फर्टिलाइजर्स? See, Deepak to proper again वही मतलब I think वो promoter अच्छे हैं, but proper cyclical business है. वही number उनके अगर आप देखेंगे तो profit आधा हो गया है, right? Right. Time पे 700 करोड़ भी आया था, अभी 280 करोड़ है. हाँ. और अगर आप net profit देखेंगे वो भी बहुत कम रह गया है. तो वही है, personally long run में देखिए उन्होंने अच्छा काम किया, उन्होंने काफी profit बढ़ाया है. Right. But cyclical stuff होते हैं, cyclicals में investing नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उनमें मतलब दिक्कतें आ सकती है. हम तो cyclicals cover ही नहीं करते sovereign. Actually, this is only cyclical which I'm stuck in. correct. Cyclicals are not meant for investing. उसमें गलती हो सकती है, उसमें problem आ सकते हैं. तो it's fine. एक आदमी, हर बंदे ने cyclical में loss लिया, मैंने भी लिया है. आप मतलब I don't think there's any investor जिसने cyclical में loss ना लिया हो. सब लेंगे. Right. होता है ये. Learning मिलती है. कोई दिक्कत की बात नहीं. True. चलिए. Thank you so much. Thank you. Yeah. जो अदर रेट वैल्यूएशन देखेंगे तो 30 का पी चल रहा है, इसका पी केवल 10 पी है. हाँ. और मैनेजमेंट चेंज हुआ है, मालपानी ग्रुप ने लिया है जो काफी मतलब फेमस ग्रुप है महाराष्ट्र का, और डेप्ट प्रॉब्लम सॉल्व भी हो गई है, और सेक्टर तो एवरग्रीन है, और लोकेशन है जो बहुत बेहतरीन है पुणे मुंबई के बीच में. हाँ. तो मुझे लगता नहीं कि देरजनी कोई मतलब कोई भी ऐसी चीज है कि नेगेटिव जाए, तो डेफिनेटली लग ही रहा है कि 2 और 3x तो इसको होना ही होना है विद इन मतलब 1 और 2 ईयर्स. बट इसमें ना थोड़ा सा आपको चेक करना पड़ेगा, इसमें जो P10 है ना वो 10 नहीं, क्योंकि इसमें अदर इनकम है. 2 क्वार्टर बाद अदर इनकम चला जाएगा जब नया फ्रेश जून का रिजल्ट आएगा. इसका पी आपको अदर इनकम हटा के कैलकुलेट करना पड़ेगा, आप साथ में कर नहीं सकते क्योंकि आप फिर गलत पी कैलकुलेट करेंगे. अगर आप अदर इनकम हटा देंगे ना तो आपको पी कैलकुलेट करना चाहिए तो कितना है, वो आप मैथ कीजिए. मतलब उसमें और इसमें बहुत दिक्कत है, इसमें अदर इनकम बहुत हैवीली आती है, हर बार कभी नेगेटिव आ जाएगी कभी पॉजिटिव आ जाएगी. तो आप अदर इनकम हटा दीजिए फिर पी कैलकुलेट कीजिए, उसके हिसाब से स्टॉक चलेगा ना कि करंट. ओके ओके, मतलब वी हैव टू डिस्काउंट दैट. करेक्ट. आप बेसिकली क्या कीजिए, आप अदर इनकम को जीरो कर दीजिए और सिर्फ ऑपरेटिंग प्रॉफिट और डेप्रिसिएशन के बेसिस पे आप अपना पैट निकाल लीजिए, उसके हिसाब से पी कैलकुलेट. ओके ओके, दैट इज फेयर पी, नॉट व्हाट. ओके, गॉट इट सर. आई विल आस्क आल्सो आस्क द 2 or 3 क्वेश्चन बिकॉज़ आफ्टर 3 एंड 4 स्पेस आई गॉट अ चांस टू स्पीक. सॉरी, आई थिंक रियली आई एम रियली सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस फॉर एवरीवन. आई थिंक सी सॉवरेन इज आल्सो गोइंग राइट, तो ये दिक्कत रहेगा, थोड़ा बियर करना पड़ेगा लोगों को. सर, व्हाट अबाउट द आहा सोलर, बिकॉज़ इट इज 100 करोड़ कंपनी ओनली, डेट फ्री कंपनी, एंड इट ग्रो 35 करोड़ ऑर्डर फ्रॉम द जम्मू एंड कश्मीर. तो 100 करोड़ कंपनी के 35 करोड़ का एक ऑर्डर मिलना अदर देन द रेगुलर ऑर्डर्स, तो आई एम वेरी पॉजिटिव ऑन दिस कंपनी. व्हाट अबाउट यू सर? सी, इसके रिजल्ट्स खराब थे, बट 35 करोड़ का तो बड़ा ऑर्डर ही है. आई थिंक दैट्स अ बिग ऑर्डर. मैंने तो शायद चेक भी नहीं किया, मतलब चेक नहीं किया ये नंबर्स का, बट 35 तो बड़ा ऑर्डर है.
आई थिंक काफी लोग इस पर बुलिश हैं. पर्सनली नंबर्स इतने अच्छे नहीं है तो आई एम नॉट अ बिग फैन, बट आई थिंक फ्यूचर अच्छा हो सकता है क्योंकि बहुत ही छोटी कंपनी और बड़ा ऑर्डर मिलेगा तो स्टॉक अच्छा परफॉर्म करता है काफी बारी. और सर रूस सोलर का जो आया है वो दे आर ऑलरेडी इन दैट फील्ड, एक्चुअली दे आर हैविंग अ 3 एंड 4 यू नो इनकम रेवेन्यू क्या स्ट्रीम, तो अगर एक भी सक्सेसफुल हो गई, डेप्थ तो है नहीं है कुछ, तो वैसा कोई रिस्क है नहीं है, कंपनी कैन सर्वाइव 4 or 5, 2 or 3 इयर्स इफ देयर इज नॉट एनी फाइनेंशियल कॉस्ट और कोई फिक्स कॉस्ट भी नहीं है. करेक्ट, ये मेरा सोचना है मत कैसे. हां बट वो 35 करोड़ का ऑर्डर एक्चुअली 7 करोड़ का है क्योंकि 5 साल की वैलिडिटी है ना उसकी. हां सर इट्स ओके, बट मतलब सर्वाइविंग तो हो गया ना सर कंपनी का और दे आर इन यू नो नाउ दैट दे आर इन अ फ्यूचर सेक्टर रिन्यूएबल एनर्जी एंड ऑल द प्रमोटर्स आर वेल्थी वेरी सीजनड इन द इंडस्ट्री. राइट राइट राइट. इंडिया में मेरा ये मानना है कि 4 to 5 years के बाद 1 lakh crore की कंपनी बहुत आसानी से बनेगी कोई भी, जिस तरह से हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है. इंडिया में 1 lakh crore की बहुत कंपनी होंगी थोड़े समय में, जो आज का 20,000 crore है वो कल का 1 lakh crore बन जाएगा. अभी मुझे लगता है 20,000 crore तक की कंपनियां बन जाती है इंडिया में, उसके बाद करेक्ट करेक्ट जाता है. अभी वो नंबर इकोनॉमी बड़ी होगी 1 lakh crore पहुंच जाएगा. सर एक और कंपनी के बारे में पूछूंगा सर, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लग रही है, स्विस मिलिट्री करके. हाँ वो मैं ट्रैक करता था, मैंने खरीदा भी हुआ बहुत टाइम पहले. आई डोंट थिंक मतलब उसमें उसमें वही था, नंबर थोड़े खराब थे, अभी नंबर देख लेते हैं अच्छा है तो. तो टैक्स इशू वगैरह किया था, नंबर्स ठीक ठाक है क्योंकि तो सर जो मुझे लग रहा है कि उसका जो ब्रांड है वो अपने आप में एक मतलब काफी वैसा ब्रांड है, उसका बड़ा ब्रांड है सर वो, और इट इज स्टेबल ब्रांड इन द मार्केट है सर. ये आपको चेक, ये स्विस मिलिट्री ना थोड़ा फर्जी स्विस मिलिट्री है, ये वो वाला स्विस मिलिट्री नहीं है, जो स्विस मिलिट्री फैन हुआ है ये उससे रिलेटेड नहीं है, तो ये थोड़ा सा वैसा है, आपको चेक करना पड़ेगा. इट मतलब नहीं व्हाट सर, आई रीड द एनुअल रिपोर्ट एंड इट इज रिटन इन दैट कि दे हैव द लाइसेंस एग्रीमेंट विद द स्विस मिलिट्री. हां वो तो है, वो मुझे मालूम है, बट ये एक प्रॉपर जो बड़ी वाली स्विस मिलिट्री है ना इसका उससे लाइसेंस नहीं है, ये कुछ और स्विस. बट सर लोगो इज द सर, सर लोगो इज द सेम, हाउ इट पॉसिबल? आप वो चेक कर लीजिए, आई डोंट थिंक लोगो भी सेम है, थोड़ा सा डिफरेंशिएटेड है, थोड़ा सा अलग है वो. मैंने इस पे पूरा रिसर्च किया था. ओके ओके, आई वाज नॉट वेरी, बट सर आप बोल रहे हैं तो डेफिनेटली आई एम गोइंग टू चेक इट. हां तो आप चेक कर लीजिए, ये प्रॉपर वाला वो नहीं है, ये थोड़ा सा अलग है इससे जो आप बोल रहे हैं. हां ओके ओके या ओके, थैंक यू सर, थैंक यू थैंक यू. एंड रियली सॉरी, आई थिंक ये जो मैं बोल रहा हूं राइट, आई थिंक अभी एज आई स्पीक राइट देयर 92 रिक्वेस्ट, सो बहुत ट्रिकी है मिले कि कैसे कोई मतलब हु स्पीक्स राइट. सो बहुत ही ट्रिकी है ये टेक, मैं सॉवरन के अंदर बना रहा हूँ. आई थिंक इन सम टाइम हमारे ऐप के अंदर ही ट्विटर आ जाएगा, तो स्पेस हम अपनी ऐप के अंदर क्या करेंगे, और उसमें टेक में ये भी बिल्ड कर देंगे कि नंबर ऑफ क्वेश्चन लिमिट हो जाए पर पर्सन, मतलब नहीं तो फिर ऑब्वियसली क्या रहेगा कि सबको चांस मिलना चाहिए राइट. तो हमें थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा. मैं पहले ही आई एपोलोजाइज फॉर द इनकन्वीनियंस दैट एवरीवन इज गोइंग थ्रू. But give me 5-6 months and we will solve this problem. Really sorry for this problem. Yeah. Hi Aditya. So my question is in the paints and coating segment. So it came from the fact that you just, I guess, was telling some speaker on the PE and median PE of the industry. So if a company has moat or, you know, 50-60% market share, that does that valuation bit change? Because Asian Paints, if you see, it is, I guess, 52-53 PE. And currently at September 20 prices. How do you see it? Because the other companies, they are just not able to get the market share. Will you wait for Grasim Paints to come in the market, flood with the pricing, and then see how the re-rating goes? See, Asian Paints is a large cap. So, usme large cap ke case mein, I think we should always compare with the historical valuation of the company. If I look at the historical valuation of Asian Paints, right? उनको तो 70 के पी भी मिले हैं. Correct. और ये तो अभी अपने 5 साल की मिनिमा के पी पे ही है. 50 पे. अकॉर्डिंग टू मी एशियन पेंट्स इज लाइक फेयरली वैल्यूड और स्लाइटली अंडरवैल्यूड. लार्ज कैप को प्रीमियम वैल्यूएशंस मिलते हैं और आपको टाइटन को भी मिलेगा क्योंकि उनकी कंसिस्टेंसी अच्छी होती है राइट. आपके जारा को भी मिलेगा. जो भी बड़ी कंपनी है, अच्छी कंपनी है, स्टेबल कंपनी है, उसको प्रीमियम वैल्यूएशन मिलेगा. उसमें आपको हिस्टोरिकल से कंपेयर करना चाहिए, उसमें सेक्टोरल से इतना पॉइंट नहीं लगता मुझे. एशियन पेंट्स अकॉर्डिंग टू मी राइट नाउ इट इज फेयरली वैल्यूड और मे बी इवन स्लाइटली अंडरवैल्यूड.
Okay, but if you suppose I don't want to buy or sell call, but if you are looking at the paints and coating sector with the current infrastructure boom or whatever we are seeing, the housing projects and everything with the new government, so will you buy in Asian Paints now? See, मुझे लगता है एशियन पेंट्स आपको एशियन पेंट का ब्रांड इतना बड़ा है कि उसको कभी कोई दिक्कत नहीं होएगा. उन्होंने 10 साल से ग्रो कराया है, आगे भी ग्रो कराते रहेंगे. बढ़िया बिजनेस है उनका, बड़ा आपको 12-14% देंगे, इतना ही ग्रोथ आएगा उसमें. तो वो 12-14% का बिजनेस है, मुझे लगता है अच्छा बिजनेस है और 12-14 देता रहेगा. बट 12-14 में मुझे नहीं लगता कि मतलब आई थिंक यू कैन फाइंड फार बेटर कंपनी स्मॉल कैप स्पेस में जो आपको 40-50 का केकर भी दे देगी. बिजनेस अच्छा है, मुझे तो अच्छा लगता है. आई थिंक दे विल ऑलवेज डू वेल, बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रांड है उनका. ब्रांड टूटना इतना आसान नहीं होता. आई थिंक दे विल कंटिन्यू टू डू वेल, बट दे विल गिव 12-14. हां, तो मेरा क्वेश्चन ही था कि नॉट एज एन इंडिविजुअल इन्वेस्टर, बट एज यू नो एज प्रोफेशनल इन्वेस्टर, यू गाइस आल्सो गाइड अ लॉट ऑफ पीपल, राइट? सो विल यू बाय, होल्ड इट इन योर पोर्टफोलियो एंड एडवाइस फॉर दैट? नहीं, मैं तो नहीं खरीदता. मैं तो लार्ज कैप नहीं खरीदता. मैं तो 1,000 crore से ऊपर कुछ नहीं खरीदता. तो और पर्सनली आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ लार्ज कैप. मुझे लार्ज कैप अच्छा है, स्टेबल 12-14 देते हैं. बट मुझे लगता है लार्ज कैप इन्वेस्टिंग करनी है तो निफ्टी खरीद लो ना. क्यों हम इतना मेहनत करें, स्टॉक पिकिंग करें? निफ्टी खरीद लो, निफ्टी 14 दे देगा आपको. निफ्टी देयर इज अ 99% चांस निफ्टी अगले 10 साल तक 12-14 का केगर देगा. तो लार्ज कैप में हम क्यों स्टॉक पिकिंग करें? हम निफ्टी खरीदेंगे, बैठेंगे. तो मुझे वो लगता है जिसको और हर बंदे को स्टेबिलिटी चाहिए होती है. अगर आपको स्टेबल लार्ज कैप पोर्टफोलियो बनाना है, लेट्स से यू वांट अ 30% स्टेबल पोर्टफोलियो, निफ्टी खरीद लो, निफ्टी का ईटीएफ ले लो, उसमें आपका स्टेबिलिटी आ जाएगा पोर्टफोलियो का. लार्ज कैप में स्टॉक पिकिंग डजंट मेक सेंस. अंडरस्टूड. सो जस्ट वन स्मॉल क्वेश्चन. आई नो आई वुड अगेन, यू जस्ट इटरेटेड मल्टीपल क्वेश्चंस, बट इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सेक्टर, अभी एवरी कंपनी, एचसीसी का ले लो, आईटीटी का ले लो, एनसीसी का ले लो, व्हिच वर डाउन सिंस लास्ट 10-12 इयर्स एंड बहुत ही बैड शेप में थे, एवरीवन इज पोस्टिंग वेरी गुड रिजल्ट. डू यू थिंक इट इज गोइंग टू कंटिन्यू फॉर नेक्स्ट सम फ्यू क्वार्टर्स? कैन यू मेक मल्टी बैग्स फ्रॉम दैट? आई पर्सनली बॉट इंफ्रा. इंफ्रा अच्छा सेक्टर है, वो कंपनी स्पेसिफिक आपको देखना पड़ेगा, बट इंफ्रा अच्छा सेक्टर है एज अ सेक्टर. इंफ्रा इज अ गुड सेक्टर. हाय आदित्य, आई एम कुमार. आई विल एंड द स्पेस इन 10 मिनट्स बिकॉज़ आई हैव टू गो समवेयर. आई विल डू अनदर स्पेस इन लाइक अ कपल ऑफ डेज, मे बी बिफोर वेडनेसडे आई विल डू अनदर स्पेस. आज थोड़ा छोटा करना पड़ेगा मुझे, सो रियली सॉरी फॉर दैट, बट आई विल टेक 10 मोर मिनट्स एंड देन आई विल एंड द स्पेस. हाय आदित्य, आई एम कुणाल स्पीकिंग हियर. हाय, हाउ आर यू? मैं कुणाल भाई, बोले. हां, ए आदित्य जी, ये तीन साक्षी मेडटेक, कैनरी ऑटोमेशन और रेडिबल, सर क्या व्यू है? एक मिनट डॉक्टर रिपिन, जस्ट वन सेकंड डॉक्टर रिपिन. कौन से आपने बोला कुणाल भाई? साक्षी मेडटेक, कैनरी ऑटोमेशन और रेजिडेंट कंसोलिडेट हो गया है बहुत. ये तीनों देखिए, बिजनेस तो बढ़िया ही है, बट इनके रिजल्ट तो आने ही नहीं. तो आई डोंट थिंक एनीवन अभी स्टॉक मार्केट को इनसे इतना फर्क पड़ता है. आई थिंक अच्छे बिजनेस है तीनों, मेरे को अच्छे लगते हैं तीनों. आई डोंट थिंक इसका कोई डेटा है, पहले भी इनके अच्छे रिजल्ट्स ही थे, अभी भी मेरे हिसाब से अच्छे रिजल्ट्स हैं. मुझे तीनों अच्छे लगते हैं. अच्छा अच्छा. और आदित्य, शैल आई स्पीक नाउ? इंसुलेशन फेलिक्स में मेरा बहुत 3-4 times हो गया है ऑलमोस्ट. कॉर्पोरेट डिजिटल इंसुलेशन फेलिक्स. हेलो, very just one second Dr. Rippin, very very nice Kunal bhai. I think congratulations. I think, see, log bolte ki multi bagger predict nahi kar sakte, ye nahi kar sakte, wo nahi kar sakte, but log aapke samne hai. Kunal bhai ne kya hai, mere khud ke multi bagger hai, maine Felix se multi kiya hai. Jab mera ek hi usse le, jab koi nahi leta tab lene ka insulin also jo koi nahi le raha tha, Felix bhi koi nahi le raha, tab bhi maine liya tha wo. ha wahi game hai. aap I think aap game seekh gaye hain. jab consolidation mein hota hai, jab stock डेड है, ये एकदम ही बेकार है, इसमें कुछ नहीं बचा है, दैट्स द टाइम टू बाय. जो कंसोलिडेशन में एकदम आ चुका है, जो कुछ नहीं कर रहा है, दैट्स द बेस्ट स्टॉक टू बाय अगर अच्छा बिजनेस है तो, क्योंकि उसमें डाउनसाइड बची नहीं है, वो बहुत ही उस पे आ चुका है कि अभी डाउनसाइड है ही नहीं. आई थिंक यू हैव गॉट दी लाइक यू हैव गॉट इट. आई एम श्योर यू डू वेरी वेरी वेल. सो मेनी कांग्रेचुलेशंस फॉर दीस टॉप कंपनी. पल्स में भी ऐसा ही हुआ, पल्स में भी और डीएमआर हाइड्रो में भी ऐसा ही है, दोनों का 2 times हो गए, पल्स और डीएमआर हाइड्रो भी. आपकी टीम मिली है कि आप भी थे उस कॉल में? मैंने नोट देखा, तो व्हाट इज योर फीडबैक ऑन एसजे लॉजिस्टिक्स प्रमोटर वगैरह?
और सब अलग अलग सेगमेंट काफी फ्रेगमेंटेड है, मतलब ब्रॉड ब्रश पे नहीं कर सकते हैं. एयर है, रेलवे है, प्रोजेक्ट कार्गो है, सीएनएफ है, अब जैसे कौशल्या लॉजिस्टिक्स वगैरह हुई है, तो इस पर एक अच्छा रिसर्च होगा क्योंकि इंडिया में जितना मैन्युफैक्चरिंग बूम, ईपीसी बूम और ये इंफ्रास्ट्रक्चर बूम कह रहे हैं, तो नेचुरली लॉजिस्टिक्स प्ले भी बढ़ेगा ही, मतलब कम नहीं होगा. हिस्टोरिकली बहुत अच्छा सेक्टर नहीं रहा है. मैंने एस जे लॉजिस्टिक्स में पर्सनली पोजिशन ली है, तो नेचुरली बायस है, तभी पूछ रहा हूँ. करेक्ट. आजकल खुद भी कर रही है, तो मैंने पिछले दो तो अटेंड नहीं किए हैं, देखो मैं चेक कर लूं. डन है. एंड टू आंसर द क्वेश्चन जो प्रीवियस डिस्कशन चल रहा था एशियन पेंट्स का, आई थिंक वन बिग थिंग व्हिच वी आर मिसिंग इज हिस्टोरिकली एशियन पेंट्स गॉट अ प्रीमियम बिकॉज़ देयर वाज नो थ्रेट कंसीडर्ड. मतलब उसका टॉप वन प्लेयर क्लियर था, टॉप टू थ्री सबको वैल्यूएशन मिलता था इंडस्ट्री का. आफ्टर द एंट्री ऑफ JSW एंड इवन अल्ट्राटेक कई सारे पेंट्स की मेजर डिसरप्शंस लाइनअप है, तो एक मार्केट थोड़ा नर्वस है. इस वजह से जो 70-80 पी का स्टॉक है वो नेचुरली 50 पे आ गया है. पीपल वांट टू सी व्हाट विल हैपन वंस JSW बिकम्स इवन बिगर पारजिंदल का. सो वो एक सेक्टोरल डिसरप्शन लाइनअप है, उसकी वजह से जैसे इसमें भी पाथ लैब्स के साथ हुआ ना, कि जब इतने सारे प्लेयर्स एंटर किए, इवन दो बिजनेस में कोई अभी तक इम्पैक्ट नहीं आया है, दो साल हो गए हैं, लेकिन मार्केट स्पेशली फंड्स वगैरह तो तीन साल चार साल आगे का देखने लगते हैं. Asian paint right. wo overhang hai, big players entering into paints. They may succeed, they may fail, that's a different thing, but people will start discounting that a little bit for now. Right, right. And for those who don't know, I think Sandeep bhai is a very good investor. He has a lot of bull deals as well. Ravi ji, Sandeep bhai, Guna ji, I think everyone should follow them as well. I think they're very smart, but very intelligent investors. Lot to learn from all of them. Do follow. संदीप भाई, रवि जी, गुना जी, नहीं वो आप काफी बड़े बड़े लोगों के नाम ले रहे हो. मैं एनीवे लेट्स चेंज दैट टॉपिक. वो आई मीन वो अलग अलग लीग के लोग हैं. आई एम जस्ट वन पोनी वंडर, कपल ऑफ पोनी वंडर साल से आई एम स्टिल ट्राइंग टू लर्न. मैं मोस्टली लार्ज कैप में इन्वेस्ट करता हूँ. एसएमई में बहुत हार्डली 15-20-30% एक्सपोजर होगा. दैट्स इट. ओके, ठीक है. आई विल गो ऑन. ऑलराइट, थैंक यू. थैंक यू. हेलो दित्य जी. आपकी जो सॉवरेन प्लेटफॉर्म है बहुत अच्छा है, हम उसे फॉलो कर रहे हैं. पर वहां पे आपने जो एक बकेट डाली हुई है लेस देन 30 पी वाली, आप उसको अपडेट नहीं कर रहे हैं. वो मतलब वही पे ऐसे ही रहती है. जब हम उसको खोलते हैं देखते हैं तो स्टॉक तो कब तक भाग चुके होते हैं. ऐसे ही मोस्ट ऑफ आपकी बकेट्स में है. नहीं, बकेट्स अपडेटेड है. आई थिंक आप चेक कर लीजिए. मेजॉरिटी बकेट्स अपडेटेड है. जो आप लेस देन 30 पी बोल रहे हैं, हमने तो डिलीट करके एक नया बकेट भी बना दिया है, तो आप अभी दोबारा रीचेक कीजिए. उसमें आई थिंक मे बी 5-10% पीस थोड़े ऑफ है, हम करेक्ट करा रहे हैं, बट अभी तो पूरा फुली अपडेशन हो रहा है और ऑलमोस्ट ऑटोमेटिक प्लेटफॉर्म चल रहा है. अभी आई डोंट थिंक कोई वो है, प्लेटफॉर्म प्रॉपर सॉर्टेड है बाय डेट. तो आप चेक कर लीजिए, अभी कोई दिक्कत नहीं उसमें. ठीक है जी. और एक आप जो रिजल्ट पोस्ट कर रहे हैं बकेट्स में, वो दिसंबर 2022 की भी पड़ी हुई है, उसका कोई वैल्यू रहता है अभी के? 2022 का कोई वैल्यू नहीं है. वो तो बस मतलब हमने कवर किया था, तो हम दिखाते हैं कि हमने पहले क्या कवर किया था, उसका कोई वैल्यू नहीं अकॉर्डिंग टू मी. थैंक यू. मतलब आप हिस्टोरिकली देख सकते हैं कि अच्छा रिजल्ट हमने कवर किया तो उसके बाद स्टॉक का क्या हुआ, बट आई डोंट नो आज के डेट में कोई वैल्यू है. ठीक है, ठीक है. थैंक यू. थैंक यू.
हाँ जी बोलिए। सर दिस केपीआई एनर्जी केपीआई ग्रीन एनर्जी स्टॉक इज स्टिल हैज अ पोटेंशियल टू टू ग्रो मोर। सी आई थिंक इट इज अ वेरी स्ट्रांग बिजनेस बट आई डोंट लाइक द वैल्यूएशंस नाउ। आई थिंक इट इज फेयरली वैल्यूड नाउ, मे बी स्लाइटली ओवर वैल्यूड एज वेल। आई थिंक द बिजनेस इज गुड बट आई थिंक मतलब द वैल्यूएशंस आर नॉट सो गुड। थैंक यू सर। द बिजनेस इज गुड डेफिनेटली। जिसके पास है वो तो शांति से उसको बैठना चाहिए, उसने बहुत पैसा बनाया ऑलरेडी, तो जिसके पास है उसको कोई दिक्कत की बात नहीं है। आई थिंक जब तक नंबर खराब नहीं आते तब तक कोई दिक्कत नहीं है। जिस दिन नंबर खराब है आप सोच लेना, बट अभी तो कोई दिक्कत नहीं है बिजनेस में। थैंक यू। थैंक यू। बोले whoever wants to go next please go ahead। Aditi sir मैं can I go next? please go ahead yeah। सर मैं आई एम फेयरली न्यू टू दिस एंड आई हैव बीन फॉलोइंग योर स्पेसेस हियर एंड देयर एंड आई डेफिनेटली चेक आउट योर प्लेटफॉर्म बट आई हैव बीन डूइंग एसआईपीज ऑन म्यूचुअल फंड एंड व्हाई वुड यू थिंक आई शुड लेट्स से हाउ यू कन्विंस मी टू लीव दैट एंड लाइक गेट इनटू पिकिंग अप मल्टीबैगर्स पोटेंशियल मल्टीबैगर्स जैसा आप बोल रहे हैं। सी म्यूचुअल फंड्स कांट इन्वेस्ट इन लाइक सुपर माइक्रो कैप्स, दे आर मतलब वो 2000 करोड़ से नीचे नहीं आते। तो द मैक्सिमम रिटर्न दैट म्यूचुअल फंड्स टिपिकली गिव यू, आई डोंट थिंक 40 से ज्यादा तो कोई भी है, मेजॉरिटी 30 से कम ही होते हैं। एक आध 40 से बैठा हुआ जो आपका क्वांट म्यूचुअल फंड है वो काफी ऊपर रहता है, बट आई डोंट थिंक मेजॉरिटी 25 से नीचे ही होते हैं म्यूचुअल फंड जो है। और 25 को एज अ माइक्रो कैप इन्वेस्टर तो मैं बहुत ही एवरेज, मतलब 25 इज नॉट अ ग्रेट रिटर्न। हम मेरा जो पर्सनल रहता है हम तो 50 से ज्यादा ही टारगेट करते हैं, तो कि 50 से ज्यादा निकले। और 50% केगर इज अ वेरी गुड केगर। राकेश सुनवाला का केगर 60% था, तो 60% आप म्यूचुअल फंड में नहीं बना सकते। आप कुछ भी कर लो 60% आपका नहीं बनेगा। तो अगर आप इन्वेस्टिंग अच्छी करते हैं, जो कि आपको नहीं पता कि आप करते हैं कि नहीं करते हैं, आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप अच्छी करते हैं, और जो अच्छी करते हैं आपने सुना ही होगा कुछ लोग डबल ट्रिपल चार गुना एक एक स्टॉक में बना रहे हैं, चार चार स्टॉक में बना रहे हैं, तो केगर्स बहुत हाई हो जाते हैं। तो आई थिंक इफ यू वॉन्ट टू टारगेट हाई केगर्स राइट, आपको 70%, 80%, 60% ऐसे केगर्स चाहिए। द ओनली आंसर इज इंडिविजुअल स्टॉक पिकिंग, नथिंग एल्स। तो एसआईपी में वही है, आई डोंट नो योर केगर। अगर आपके पास लार्ज कैप फंड्स हैं तो आपका 15 के आसपास ही होगा, 15%। अगर आपने बहुत अच्छे फंड्स यूज कर रखे तो शायद आप 25 में बैठे होंगे, बट हम टिपिकली 25 को इतना अच्छा नहीं मानते। 25 से ऊपर, बहुत ज्यादा ऊपर बनाया जा सकता है अगर आप स्टॉक पिकिंग कीजिए खुद से। आई थिंक दैट्स द लॉजिक। ऑफकोर्स म्यूचुअल फंड्स में मतलब वो खुद ही कर देते तो आपका एफर्ट बहुत कम है, यहाँ पे एफर्ट लगेगा, बट आई थिंक दैट्स द लॉजिक ऑफ स्टॉक पिकिंग एंड नॉट इन्वेस्टिंग फंड्स। फेयर इनफ, सर। एंड जस्ट अ फॉलो अप, आई एम नॉट करंटली नॉट रेसिडिंग इन इंडिया, तो इसमें आई नो म्यूचुअल फंड में काफी रिस्ट्रिक्शंस होते हैं कि आप कौन सा इन्वेस्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते इफ यू नॉट रेसिडिंग इन इंडिया। ये इश्यूज होते हैं पोटेंशियल व्हेन यू बाय इंडिविजुअल स्टॉक्स, इफ समबडी कैन स्पीक फ्रॉम एक्सपीरियंस सर, अगर आप कुछ बोल सके तो। मुझे मालूम है कि मतलब आई नो अ लॉट ऑफ एनआरआई इन्वेस्टर्स राइट, रवि जी जो काफी अच्छे इन्वेस्टर है वो इंडिया में नहीं रहते हैं, ही आल्सो स्टेज आउटसाइड। आई थिंक सेटअप करने में थोड़ा दिक्कत आता है, बट एक बार सेटअप हो जाता है तो कोई खास रिस्ट्रिक्शन रहते नहीं है, आई थिंक लोग आराम से कर लेते हैं। यहाँ पे काफी लोग हैं जो हमारा खुद का सॉवरन का जो बेस है राइट, 10% आर आउटसाइड इंडिया इन्वेस्टर्स, आई डोंट थिंक उनको कोई खास दिक्कत आता है, सब लोग आराम से करते हैं। अच्छा ओके, आई विल डू माय रिसर्च देन ऑन हाउ टू या आपको सेटअप करने में दिक्कत आएगा क्योंकि कुछ एनआरई एनआरओ वो अकाउंट वो है सर, वो सब है। हां तो वो थोड़ा बहुत सेटअप में चैलेंज आएगा, एक बार सेटअप हो गया तो आई थिंक चिल रहेगा, कोई दिक्कत नहीं रहता। ओके फेयर इनफ सर, आई विल डू माय रिसर्च, थैंक यू सो मच। चलो थैंक यू। हाय आदित्य। हाय अलोक भाई, प्लीज गो अहेड। आदित्य भाई, ऐसा है कि लास्ट टाइम सोरवेन आपने पूछा था यूज नहीं कर रहे थे, अभी तो कर रहे हैं। दो कंपनी के बारे में थोड़ा जानना था आपसे, एक चावड़ा इंफ्रा जो अभी एसएमई में आए थे। हाँ जी हाँ। और वो उसका बैलेंस शीट और प्रोजेक्ट अंडरगोइंग जो है वो थोड़ा बेटर लग रहा है, अच्छा लग रहा है। हाँ मुझे तो अच्छा लगता है चावड़ा, हमने तो कवर भी किया चावड़ा, आई थिंक वैल्यूएशन भी काफी डिसेंट है और ऑर्डर्स भी मिलते रहते हैं उनको, तो मुझे तो अच्छा बिजनेस लगता है चावड़ा। और दूसरी एक कंपनी थी जिसमें आपका भी इन्वेस्टमेंट था, टाइटन इंटेक करके। हाँ तो वो जब ईएसएम में आया था तो मैंने थोड़ा बेचा था, अभी मैंने वापस को थोड़ा खरीदा है तो मेरे को थोड़ा सा नुकसान हो गया क्योंकि मैंने बेच के दोबारा खरीदा है। जब वो ईएसएम आया था मेरे को बेचना, मैंने उस टाइम पे समझ नहीं आ रहा था क्या हो रहा है, तो मैंने काफी बेचा था उसको। अभी मुझे अच्छा लगता है डेटा। हाँ, उसमें स्टोरी डेटा सेंटर की है कि क्या है, कुछ थोड़ा डिटेल में बताइएगा आप।
आई थिंक डेटा सेंटर की है, वो डेटा सेंटर्स वगैरह सेटअप कर रहे हैं और उनका बिजनेस में उन्होंने काफी चेंज वेंज किया है, तो अभी जितना मुझे आईडिया डेटा सेंटर्स का ही स्टोरी है उनका, डेटा सेंटर्स दे सेटिंग अप किया। अच्छा अच्छा, मतलब वो अनंत राज जैसा सिमिलर हो सकता है। हो सकता है, हाँ हाँ, आप चेक कर लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि मैंने जब ESM आया था तो मैंने सेल किया था, मेरे पास बहुत बड़ा पोजीशन नहीं था उसका, अभी मैंने फिर से थोड़ा सा लिया है, अगेन बहुत बड़ा नहीं है, तो मेरे पास बहुत इनडेप्थ रिसर्च नहीं उसके ऊपर, जब मैंने लास्ट टाइम लिया था तो उसमें प्रेफरेंशियल ही था, तो उसका बिजनेस प्रॉपर शेप अप नहीं हुआ था, शेयर होल्डिंग में दिख गए थे पर अरे वो कंपनी बहुत छोटी थी ना, तो बल्डील में नाम आ गया था तो इसलिए वो दिख गया था, नाम आया था, बट मेरे पास इतना बड़ा पोजीशन है नहीं जितना उस टाइम पे था, तो या मुझे अच्छा लगता है, मतलब मेरे को काफी अच्छा लगता है, मैंने थोड़ा सा अभी दोबारा भी खरीदा है, बट बहुत छोटा खरीदा है। ठीक है ठीक है, एक्चुअली इसमें कुछ शेयर होल्डिंग, मतलब शेयर होल्डर्स वो पब्लिक में ज्यादा है, वो प्रमोटर में थोड़े कम है, ऐसा कुछ है। हाँ वो उनके प्रमोटर आई थिंक शायद पब्लिक में ही लिखते हैं, जो उनके मेन प्रमोटर उनका नाम पब्लिक में ही आते हैं, शेयर होल्डिंग रीक्लासिफिकेशन हुआ नहीं है, तो अगर आप नीचे देखेंगे तो जो पब्लिक में जो ये सारे जो 6-9% स्टेक लेकर बैठे हैं राइट, ये मेन प्रमोटर्स हैं, तो प्रमोटर स्टेक देखेंगे तो 50 के ऊपर एक्चुअली देखा जाए तो हां वो 70% तक पहुंच जाता है। करेक्ट करेक्ट करेक्ट, हम्म, पर चावड़ा इंफ्रा का तो क्या है कि हम अहमदाबाद से निकलते हैं तो पता चलता है उसका साइट पे गोयल एंड कंपनी चावड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर सब कुछ लगा हुआ होता है, तो उसमें भी लगता है कि वो दिखता है सामने काम दिखता है तो थोड़ा मजा आता है, कंपनी में इन्वेस्टेड है तो सामने काम दिखता है थोड़ा और ज्यादा मजा आता है, कन्विक्शन बढ़ता है। डेफिनेटली डेफिनेटली, ठीक है ठीक है, थैंक यू थैंक यू सर, थैंक यू थैंक यू। हेलो, हां जी बोलिए। Yeah, good evening, sir. Good evening, good evening, Srikanth. Your views on IFCI, please. Which one, IFCI? Yeah. Let me just check once. See, IFCI, if I look at the numbers, right? Last 3 years, the profits are growing, but the net profits are not growing. Loss making hai. Okay. Matlab, see, I'm not a big fan of loss making companies. I don't like to buy loss making companies. Loss making hai. So not a big fan. I think valuations bhi thode stretched hai kyunki loss making hai aur bahut hi erratic business hai. So not a big fan of the company. Matlab, so not a turnaround story. See, I'm not sure wo kabhi turnaround ho rata hai. Fir aap uska historical track record dekhe hai. Okay. So last September, December, they did very well. But then March did a negative quarter, right? So how do you know March mein kya aayega? Mujhe lagta hai March negative aayega. So wohi tricky hai, matlab bahut tricky hai predict karna. It is not a easily predictable company. Yeah, yeah. Okay. Thank you so very much. Thank you. Mujhe lagta hai aise March negative aayega. Kyunki last year bhi inke September, December achhe aaye the. Aur phir March negative aaya. So you never know, right? I don't know the right answer. So someone has to go deeper, but the track record doesn't look good. Okay, right. Thank you so very much. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, please go ahead, whoever wants to go next. Anyone who wants to go next? Hi, Aditya. Hi, Aruji. Bule. How are you? Long time. I'm good, thank you. How are you? Very well, thank you. Just wanted to quickly ask you, there is this company, Anlon Tech, which I have been tracking. And the interesting part is it's a 32 crore company, but 5 crore ka inko order mila hai. And abhi tak ye log, they used to import everything. Now they are getting into manufacturing. Anlon? Yeah. Anlon तो एयरपोर्ट वाली कंपनी नहीं है? It's वो फायर फाइटिंग इक्विपमेंट। हाँ फायर फाइटिंग। 137 करोड़ की है कंपनी, 137 का मार्केट कैप है। नहीं टोटल सेल्स ऑफ़ द कंपनी मतलब। अच्छा सेल्स बोल रहे हैं। हाँ 32 करोड़ की सेल्स है, 5 करोड़ का अभी इनको ऑर्डर मिला है, एंड अभी तक ये इंपोर्ट करते थे सब कुछ। Now expansion, they are getting into expansion and they will become a OEM. Right, right, right. Got it. So looks interesting. See, this is an airport play and airport sector is be bullish for me. I think airports are increasing, right? Airports are increasing at a fast pace. Right. I think they should also do well. Valuations are also very decent. Numbers are good. So looks like a good business. मेरे को नजर में आया, तो that's why I thought, let me double check with you. हाँ,
अच्छा है, मेरे को अच्छा लगता है, पहले भी हमने ट्रैक किया था, मतलब इसको ट्रैक कर रहा था पहले भी, अच्छा लगता है बिजनेस यार। ये अभी रीसेंट डेवलपमेंट हुआ है तो दैट्स व्हाई आई थॉट आई विल काइंड ऑफ फ्लैग इट ऑफ विद। कुड यू प्लीज रिपीट द नेम ऑफ द स्टॉक? Anlon Technology. What is the spelling for it? Anlon. Yeah, yeah. I think looks decent, Anuj. Looks very decent. Thanks a lot. Thank you. Bole Jagmohan bhai, Dr. Dheeraj, anyone wants to go next? I'll end the space in 2 minutes. So last few questions and then I'll end the space. I'll have another one in some time. And right now we have like 80 speaker requests. So really sorry. I think I'll try to do another space soon. But really sorry for exiting prematurely. Hello, can you hear me? Yeah, I can hear you. Please go ahead. Hey, how are you? Yeah. I'm good. Thanks. I just landed. Somebody sent me an invite, so I connected. So I do biotech, but New York Stock Exchange. But I'm very interested if you know anything about AI good companies in India in BSE. I heard about TCS. Any other companies you are following? Thanks. So AI, if I just 1 second, let me just check once. See, AI, not a lot of listed companies are there in India in the proper AI space. I think TCS, Wipro are the two I heard, and Infosys. But TCS overall, what's your feed on that? See, TCS is a very large company. AI will be a very small component of TCS. So, see, if let's say you have a 100 crore business and only 1 crore is the AI business, then it is effectively not a business, right? You are not a proper AI company. So TCS, Wipro, they are not proper AI companies. They have a very small component of AI in the business. Proper AI companies, I don't think there are very many proper AI companies in India. I can tell about some tech companies which are doing well. One is Orion Pro Solutions. I think that's a interesting company. It's not properly in AI space, but a good smart tech company. E2E Networks, another tech company which is doing fairly well. Proper AI, if I go through, right, I don't think there's any proper AI company in India. Maybe Cigniti. Cigniti is also an AI-led company, Cigniti Technologies. And maybe NPST is also a good tech company. But again, not any proper tech company in India. So you can note down Cigniti, which you can study. Network People Service Technologies, you can study. Your Sistango. Sistango is also does something in AI. That you can study. Orion Pro, you can study as well. I think this four. Yeah, thank you. I think Tata Elxsi was the one I was trying to review, but thanks for the feedback. Tata Elxsi, that has a strong AI component. In the slightly larger ones, KPIT also has a decent AI presence. So KPIT and your Tata Elxsi also are in the AI part. But again, I would say like these are fairly large companies, so like not right. I know the company dilution effect, but yeah, the growth potential is huge though. Thank you though. Thank you. Hello Aditya ji. I'm a part of your sovereign group since last 3 months. I just now you mentioned Sistango. I just wanted to know a better view on Sistango from you, and if time permits, if you could also comment on Clara Energy. Clara Industries. Yes. So see, I like both the businesses. I think Sistango, the valuations are very, very decent. And the company posted good numbers in the September quarter as well. Yeah. So, looks like a good long-term business to me. And the valuations are very decent as well. And the promoter is also quite promising. Plus, Ashish Kacholia ji also has a stake. So, looks very strong to me. It looks very strong. And if I look at Clara, right? Clara has a very big asset base expansion which is happening. So, they have almost 10 their asset base, right? Okay. Right now, I haven't seen the impact of the asset base expansion which has happened. Exactly. I think they should show something in the next results, the March quarter results, mm-hmm. the March half year results. So I think it should show up, but of course they haven't shown any numbers, right? My bet is that it will show up in the revenue numbers as well, but not fully sure because we haven't seen it so far. Okay. But my bet is that they can show up the good numbers in the next 6 months. Yeah. Okay. Got it. And if you could comment on Kilburn. See, Kilburn is a very strong business according to me, and they posted fantastic numbers this quarter as well. Plus valuations are also very decent. So again, looks very strong to me. Looks like a very strong business to me. Okay. Thank you so much. Thank you.
Yeah. So any last question from anyone or I'll end the space? Maybe some more questions I can take Aditya ji, I would want to know your views on KPI Green Energy and KP Energy. Which one of these two do you think has more upside possible? See, दोनों ही बढ़िया है. हम तो बहुत टाइम से कवर कर रहे हैं. मतलब मेरे को तो दोनों ही अच्छे लगते हैं. कौन सा बड़ा हुआ है आई डोंट थिंक इनके प्रमोटर भी बता पाएंगे. दोनों अच्छे बिजनेसेस हैं. आई थिंक दोनों रनअप कर चुके हैं वैल्यूएशंस. केपीआई ग्रीन के तो काफी मतलब थोड़े से ओवर वैल्यूड साइड पे ही है. मुझे तो दोनों ही अच्छे लगते हैं. मुझे पर्सनली मेरे को लगता है केपी एनर्जी ज्यादा बड़ा बन सकता है. बट यू नेवर नो. सोलर का भी काफी स्कोप है. आई थिंक बोथ आर गुड बिजनेसेस. वेरी डिफिकल्ट टू चूज बिटवीन द टू ऑफ देम. ओके आदित्य, थैंक यू सो मच. या यहाँ पे आई थिंक अ लॉट ऑफ सॉवरेन पीपल हैव बोथ केपीआई एंड केपी एनर्जी. या एटलीस्ट एक तो काफी लोग कैसे होते हैं बिकॉज़ केपीआई ग्रीन इज द मोस्ट कवर्ड सॉवरेन स्टॉक. हमने उसको बहुत कवर किया है. सो आई थिंक लॉट ऑफ पीपल मे हैव केपीआई ग्रीन. आई थिंक बोथ ऑफ देम पर्सनली आल्सो हैव बीन राइटिंग अबाउट देम सिंस अ लॉन्ग टाइम. आई थिंक दे बोथ स्ट्रांग बिजनेसेस. ओके, जस्ट अ टेस्टिमोनियल फ्रॉम माय साइड. अर्लियर आई यूज्ड टू इन्वेस्ट लुकिंग एट सेक्टोरल टेलविंड्स. लुक एट द चार्ट, व्हाट इज द प्राइस वॉल्यूम एक्शन. And used to make decent profits, but it's been I think 8 to 9 months now that I've been a member of Sovereign, and I've got 3 to 4 gems in my portfolio that have given me very good returns that have, you know, become 2x 3x for me. I'm definitely looking for a long time association with Sovereign, and keep up the good work. Thank you so much. Thank you. Thanks a lot. Thank you so much. Tanish Kumar. Thank you. रेफेक्स तो भगवान भरोसे. मुझे नहीं पता उसका अगला क्या आएगा. वो तीन लगातार सेम रिजल्ट दिए हैं. वैल्यूएशन बहुत डिसेंट है. सो आई डोंट थिंक देयर इज अ लॉट ऑफ डाउनसाइड इन द स्टॉक. बट आगे क्या होगा पता नहीं. तीन लगातार फ्लैट रिजल्ट दे दोगे तो बहुत ही मुश्किल है बताना. थोड़ा भगवान भरोसे. नॉट श्योर एनी इन्वेस्टर कैन टेक एनी कॉल. नो वन रियली नोज व्हाट विल हैपन इन द फ्यूचर फॉर रेफेक्स. या एंड WL चेक कर लेते हैं. या हाँ, WL पे एवरेज नंबर्स हैं काफी. इसमें अदर इनकम काफी हैवी आया है बट ऑपरेटिंग रिजल्ट्स तो काफी खराब से ही हैं. अगेन इफ आई लुक एट द वैल्यूएशन, सो वैल्यूएशंस लुक फेयरली डिसेंट. हाँ, ये भी ट्रिकी है. सी वन ऑफ है. इट इज नॉट अ वेरी बैड रिजल्ट. इट इज 20% डाउन. सो नॉट अ वेरी बैड रिजल्ट. ट्रिकी है थोड़ा. मतलब नॉट आई डोंट नो. अगेन इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स चॉइस. I think the future may be good, but I can be like completely wrong because these are not very bad numbers because according to me 35% is a very bad number. These are bad numbers, but not like really bad ones. So, yeah. Okay. Thank you. जब bad आते हैं थोड़ा tricky हो जाते हैं कि क्या करने सोफी choice है. मतलब you can sell it and then regret later. I have seen that happen also. क्या बेच दिया फिर बाद में लगा स्टॉक चला गया ऊपर. मेरे खुद के साथ फिलिक्स में एवरेज आए थे. मैंने तो बेचा 25%. बट मतलब अगर मैंने नहीं बेचा होता मेरा बहुत पैसा बना होता जो मैंने बेचा वहाँ पे. राइट. तो ये होता है, ट्रिकी होता है. समवन व्हाट आई डू इज आई रिमूव अ पार्ट ऑफ माय पोजीशन. आई डोंट रिमूव द फुल पोजीशन. एट एवरेज रिजल्ट आई रिमूव अ पार्ट ऑफ माय पोजीशन सो दैट माय डाउनसाइड गेट्स लिमिटेड. राइट. बट एवरीवन हैज अ डिफरेंट वे टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम. आएगा खराब. क्या करने थोड़ा ट्रिकी है. नॉट आई थिंक सेम इज द मैटर विद प्रीति इंटरनेशनल. प्रीति के चेक कर लेते हैं. प्रीति, सी प्रीति नंबर्स आर गुड नंबर्स. दे आर नॉट बैड नंबर्स. आई थिंक इफ यू लुक एट द ऑपरेटिंग प्रॉफिट, राइट, इट हैज इंक्रीज्ड. सेल्स हैव गॉन. सेल्स थोड़ा डाउन है. सेल्स आर नॉट गुड बट प्रॉफिट्स आर अप. अगेन मिक्स्ड रिजल्ट्स. आई डोंट थिंक दे बैड रिजल्ट्स. But I don't think they're bad numbers, according to me. Okay. Sales हल्का सा down है, but ठीक है, that's fine. Overall level पे अच्छे numbers ही हैं इसके. Mm-hmm. According to me, they're average. They're not. I don't think you can call them bad, according to me. Okay. Yeah. See, Global Education and Preeti, I don't think they're bad results. WPIL is a bad result, and your Refex is also a bad result. I don't think the other two are. Okay.
हेलो हाँ जी बोलिए बोलिए हाँ जी हाँ हेलो आदित्य जी हाँ जी बोलिए गुड इवनिंग सर गुड इवनिंग ये मेरे को इस बोझ में पूछना था कि हाइग्रीन कार्बन का एक कंपनी है और उसके अलावा कुंदन एडिफाइस का एक है तो ये दोनों के बारे में थोड़ी सी जानकारी चाहिए थी सर क्यों बोल तो इसमें तो नेट में तो अवेलेबल नहीं है इसके जो रिसेंट लास्ट 2-3 मंथ्स के जो अपडेशन तो थोड़ा सा आपसे जानकारी चाहिए था कि अपना हाई ग्रीन का और केईएल का कुंदन का से कुंदन में तो कुछ आया नहीं अपडेट तो आई थिंक बताना बहुत ही मुश्किल है हाई ग्रीन में तो उनका धूले का प्लांट है जितना मुझे पता है वो अप्रैल में चालू करने का बात कर रहे थे क्योंकि हमने प्रमोटर इंटरव्यू किया है आई थिंक वही लास्ट अपडेट है मेरे पास आई थिंक नंबर्स उसके बाद सेप्टेम्बर के बाद इन्होंने कुछ खास किया ही नहीं दोनों ने कुछ भी फाइलिंग नहीं दिया है तो वही कुंदन का मालूम नहीं बट आपका जो दूसरा हाइग्रीन उसका धूले का प्लांट आई थिंक अप्रैल के आसपास चालू होगा जितना मेरे को याद है तो बिजनेस प्रोस्पेक्टिव कैसा लग रहा है सर हाइग्रीन का मुझे तो अच्छा लग रहा है मतलब दोनों ही अच्छे लगते हैं आई थिंक बोथ और कुंदन भी अच्छा है और ये भी अच्छा है आपका बिजनेस वाइज तो स्ट्रॉन्ग ही बिजनेस है दोनों नंबर्स इनके अच्छे हैं तो मुझे तो दोनों ही अच्छे लगते हैं ओके थैंक यू सर हाँ जी थैंक यू ऑफ कोर्स आई थिंक कुंदन काफी हाई वैल्यूएशन में पहुंच चुका था 270 पे जैसे 270 पे लिया है वो तो नीचे जाएगा मतलब उसका उसको दिक्कत रहेगा आई थिंक तो बट अगेन उसको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए था हाई वैल्यूएशन में लेंगे तो दिक्कत रहेगा जो पहले से बैठा है वो तो बहुत प्रॉफिट में होगा एक्चुअली मैंने तो 70 पे लिया है सर हाँ तो 70 पे आप तो डीप आपको तो क्या ही फर्क पड़ता है आप तो ट्रिपल पे बैठे हैं तो अब आप वो कंपनी में तो कोई दिक्कत है नहीं नंबर खराब आएगा तो निकल जाएगा अभी तो सब बढ़िया चल रहा है वो तो प्रॉपर नॉर्मल वैल्यूएशन करेक्शन है जो कुंदन में हुआ है ओके सर ओके थैंक यू हां बोलिए हूएवर वांट्स टू गो नेक्स्ट हेलो हाँ जी बोलिए हाय आदित्य हाँ जी मुझे आई वांटेड टू नो अबाउट वैद्य सानी माधवबाग द स्टॉक हैज बीन कंटिन्यूअसली गोइंग डाउन आई थिंक देयर रिजल्ट्स वर नॉट दैट ग्रेट जो उनका H2 का रिजल्ट आया था दैट वाज नॉट दैट ग्रेट बट दे हैव बीन ओपनिंग हॉस्पिटल आई थिंक उनका विशाखापट्टनम में एक हॉस्पिटल भी दे हैव स्टार्टेड बट आई डोंट थिंक the stock has been continuously coming down any updates because I think you have met the management and you had given an interview in the sovereign see wo numbers unke acche nahi hai management ke plans acche the I think itna mujhe aa raha capacity utilization bahut kam hai us company ki to capacity utilization kam hai the future can be good but results kafi kharab hain unke और वैल्यूएशन भी बहुत खराब था इसलिए स्टॉक करेक्ट कर रहा है स्टॉक ने प्रेफ किया है और मतलब मुझे लगता है मैनेजमेंट प्लान्स डिसेंट है बट आगे नंबर्स इतने अच्छे नहीं है कंपनी के आई थिंक प्रॉपर वैल्यूएशन करेक्शन है और नंबर्स एवरेज से दैट इज व्हाई द स्टॉक इज करेक्टिंग ओके थैंक यू थैंक्स सर गुड इवनिंग आई वांट टू नो योर टेक ऑन एवीजी लॉजिस्टिक्स एंड टीआरएफ अ टाटा ग्रुप कंपनी See, AVG, I've also taken part in the preferential. I think it's a decent business. That is why I took it. I think the company has also been getting a lot of orders. So, looks like a good business to me. APL Apollo is the promoter, I guess. Sanjay Gupta ji is the promoter. No, it's not the same Sanjay Gupta ji. It's a different Sanjay Gupta ji. So, I know the promoter. So, it's a they are different. They're not the APL Apollo wale Sanjay Gupta. Okay. And TRF, recently the merger ratio was unfavorable, so it has been called off by the Tata Steel and TRF. हाँ TRF मुझे ये merger का तो मालूम नहीं है. I think I don't know about this merger. I think numbers इनके अच्छे हैं, valuation भी काफी cheap है. So मतलब but again I think हाँ September से तो गिर रहा है. I think proper cyclical business hai because valuations are matlab margins are reducing so slightly tricky to predict matlab but I don't have that Tata Steel wala jo bhi information I don't understand that properly Aditya ji wanted to know your views on Gargi I missed it out I couldn't enter it 100 rupees ke niche se isko main track kar raha tha but now I think it's at 629 rupees और इसे मैं तो कुछ नहीं कर पाया मैंने तो अपने अपने न्यू ईयर पिक्स में भी डाला था 23 में मैंने खुद नहीं खरीदा वो तो इतना रिग्रेट होता है मुझे आई थिंक अभी तो मुझे तो वैल्यूएशन कंफर्ट नहीं लगता सो बट अच्छा बिजनेस है आई थिंक अच्छे लोग हैं वो अब वो कैसे आई थिंक आई एम श्योर दे विल मेक अ बिग कंपनी बट अगेन
ट्रिकी है थोड़ा इस वैल्यूएशन में एंटर करना. मैं तो खुद ही रिग्रेट कर रहा हूं. गार्गी इज माय बिगेस्ट रिग्रेट आई थिंक बिकॉज़ रिसेंटली दे हैव ओपनड अ न्यू स्टोर इन नासिक माय होम टाउन. सो आई वाज वंडरिंग इज इट अ गुड टाइम टू एंटर नाउ. ट्रिकी है, वैल्यूएशंस आर नॉट गुड नाउ. वेरी ट्रिकी. आई थिंक इट्स अ गुड, दे आर गुड पीपल, दे आर स्मार्ट पीपल, बट वैल्यूएशन आर ट्रिकी. आई मायसेल्फ रिग्रेट मिसिंग गार्गी. ओके, थैंक यू आदित्य. थैंक यू. Please go ahead, whoever wants to go next. Yeah, hello. Yeah, please go ahead. Yeah, hello. You are available on small case? I mean, your investment advices are available in small case or only that app you paid? So we don't give any investment advice. It's a proper information company. It's just like, think of it as a CNBC for small companies. Okay. So we don't say buy sell. We have no intention of saying that. All stocks can go down, all stocks can go up. We don't know. We are an information company. Our intent is that we provide only good information to people so that they can take good investment decisions. We are not in the business of providing investment advice. We are not on small case as well. We don't think of ourselves as an investment advisory company. We are not that. We are just an information company. That is what we do. What's your view on Tejas Networks? The last one. See, Tejas Networks is a loss-making company. I am not a big fan of loss-making companies. It has been going up. It's a Tata Group company. Maybe that's why it has been going up. But I am not a big fan of loss-making companies. I think they're not good investments. Okay, thank you. Yeah. Hi, thank you. Hi Abhishek. Hi, Aditya. Hello. Hi, Bole. Bole. Yeah. So, I have what's your views on the VFX industry? So, ek DigiCode hai, jiske ek high like growth ka projection diya hai. Versus another like Phantom hai, which has recently done the preferential allotment. So which do you think is the better play for this VFX industry? See, I really like the industry. All three are good companies according to me, basically like DigiCore, Phantom. I am invested in Phantom. Which one will do well? Very difficult to say. I think tino mein se koi bhi bahut acha kar sakta hai. Mujhe industry bahut achi lagti hai. Kaun se sabse zyada acha karega bahut mushkil hai batana. Why am I invested in Phantom? Because Phantom mein main IPOs invested hoon. Uske baad, matlab, I didn't want to add another player in the sector, same sector. So I never invested in the other two. But I like the industry as a whole. Which one will be the best player? I don't know. Thanks. And one more question. I think DCX has recently reported an average result. So do you think it's good to hold it or sell? See, I think I would not call it average. I would call it bad result. I think those are bad numbers. I think it is tough what to do now because those are actually bad numbers. So according to me, my bet would be that it can be a one-off because they just raised QIP and just a QIP kiya, usne humne diligence kiya hoga. I think they have a, that is unhone QIP kiya. Mujhe personally lagta hai, achha perform kar sakta hai, but odds bahut 50-50 hai. It can do well, it can do bad. I think this is a strong valuation comfort right now. Uska PE bahut low hai, to valuation comfort hai. Isliye obviously stock itna sharply react nahi kiya. I think valuation comfort is definitely there, but the results are bad. I think future, my bet is, if I had to bet, I would say the future should be good according to me. But very tricky choice, very, very tough situation right now in that stock. Got it. Thanks, Aditya. Thanks. Yeah. Hello. See, that's the problem with a very bad result. Very bad results are very tricky. Ki usme karna kya hai? Wo kisi ko nahi pata hota. It can happen ki aap usko bech doge aur upar chala jayega. It can happen. To aapko thoda sa futuristic view lena padega. जो इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे मुझे पर्सनली लगता है कि फ्यूचर कैन बी गुड बट अगेन इट आई कैन बी लाइक ग्रॉसली रॉन्ग देयर. प्रोबेबिलिटी 50-50 अकॉर्डिंग टू मी. हेलो. हाय आदित्य. या प्लीज वेट. या थैंक यू फॉर द वंडरफुल प्लेटफॉर्म. आई हैड द टू क्वेश्चंस ऑन टू ऑफ द स्टॉक्स व्हिच आई एम ट्रैकिंग. देयर इज टू मच ऑफ हीट अप गोइंग ऑन द न्यूली लिस्टेड आईपीओस. सो वन इज श्री बालाजी वॉल्व कंपोनेंट बिकॉज आई हैव बीन सीइंग अ लॉट ऑफ ट्रैक्शन कमिंग इन वॉल्व इंडस्ट्री. And this particular company makes the components for the valves, not the valves in itself. But so it was running up and up, but now it has corrected fairly. So what are your views on this? There's not much of information other than the DRHP. But yes, so one is this, and the other one is MCON Rasayan. See, मुझे दोनों अच्छे लगते हैं. बालाजी भी अच्छा लगता है, MCON भी अच्छा लगता है. I think both are strong businesses.
yeah, I like both of them. मतलब I don't remember. मैंने भी बालाजी का वो पढ़ा था RHP. I think it was for CAPEX, right? They raised funding for CAPEX. Right, exactly. Yeah. So I think मेरे को तो दोनों अच्छे लगते हैं. I like both of them. So do you still feel that it's not still heated up, overbought है ऐसा? Because newly launched IPOs सब ही इतने ऊपर है कि we don't know whether to enter on it or not right now. See, wall. अगर आप देखें तो valuation तो उसका decent है. 26 का PE है तो I think it's decent value. It's good valuation. It's not bad valuation. Okay. I think it's fairly decent valuation according to me for Balaji World Components. Agreed. Just one last. Sorry, please go ahead. I think he has dropped out. Aditya ji, can I ask? Yeah, please go ahead. Yeah. Okay, I'm repeating the question I asked you around 4 or 5 months ago. Infibeam, what is your view about it? Keeping in mind that they do GeM portal for the government of India and they are on revenue share. Second, I wanted to know about Red Tape and DCW from you. What are your views on these three shares? If you could please share. See, Infibeam, I think the profits are constantly increasing, the operating profits. Other income is dropping, so net profit without impact. But constantly increasing operating profits is a good thing. Looks like a strong business to me. Nothing bad about it. I think it's a decent one. Profits are constantly increasing for the company. It's a decent one. And the second one was? Red Tape. See, Red Tape, again, it's a good brand. A very nice brand. And the numbers also, which they posted, were fairly, fairly good numbers. Again, looks like a very strong business to me. According to me, both are strong businesses. And DCW last? DCW, if I look at the numbers... See, DCW, the profits are falling, right? The profits have reduced since March. If I look at the fixed asset base, the fixed asset base is also flattish. The valuations are decent. See, again, I would say cyclical, I think slightly cyclical, not very cyclical because margins are fairly stable. I think profits are falling, so not a big fan. Basically, I think tricky business. You will find better businesses according to me. According to me, it's an average business, not a great one. Right. Thank you. Thank you. Yeah. Just one second. हेलो या प्लीज गो एंड आदित्य जी गुड इवनिंग. एक्चुअली लास्ट टाइम आपसे 3-4 महीने पहले बात किया था सेल पॉइंट के ऊपर. एक्चुअली उसमें पोजीशन अभी भी बनी हुई है. शायद आपने ये भी बोला था कि आपके भी उसमें कुछ पोजीशन है. तो मैं तो लॉस कर लिया, तो मेरे को तो अच्छे रिजल्ट नहीं आए थे सितंबर में. तो मेरे को 20 से 25 उसमें का लॉस हुआ था. मैंने बेचा था, मैंने कर लिया था बिकॉज़ द नंबर्स आर नॉट गुड. ओके, तो क्या करें इसको अभी? एक्सपेक्टेशंस मतलब क्या है रिजल्ट के? सी, वो मैं तो पुराने रिजल्ट देखे थे, अभी आगे क्या होगा मुझे मालूम नहीं. पुराने खराब आए थे, मेरे को तो लॉस हुआ था, मेरे को खुद निकलना पड़ा था स्टॉक में. सो मतलब बिकॉज सितंबर रिजल्ट्स आर बैड, सो नॉट राइट नाउ, नॉट श्योर. आई डोंट हैव एनी पोजीशन नाउ. आई टुक अ लॉस एंड मूव्ड ऑन. ओके ओके. आरडीए का क्या करना सर? ये क्या है कि थोड़ा अलॉटमेंट का, आईपीओ का 2 लॉट पड़े हुए हैं मेरे पास, तो इसको होल्ड करें क्या करें? मतलब जैसे आई डोंट नो, आप इरिडा बोल रहे हैं? अच्छा बिजनेस ही लगता है. अच्छा बिजनेस है, मुझे नहीं लगता बिजनेस में दिक्कत है. इट्स अ वेरी स्ट्रॉन्ग बिजनेस. So again, I'm really sorry, whoever is not able to speak, I
I try to, right now 70 requests are pending. Really sorry again. There is no way out. I don't know how to solve this problem because obviously the spaces are growing, right? So not sure what to do. We will build this tech inside Sovereign maybe 3-5 months. 5 months mein problem solve jayega. Please, 5 months you'll have to bear. Really sorry. Really sorry and sincere apologies for those who haven't gotten the chance to speak. I really apologize. Boliye Jamrud bhai, boliye, please go ahead. Aditya ji, good evening. Thank you very much. Much appreciate for your support and service and help. It's really helpful. So my question is on a couple of stocks, like see the Arham Technologies. So where do you see it? In terms of future. And also Canara Bank. Right. See, Arham to mujhe to achha hi lagta hai personally. I think abhi obviously stock bahut bhag gaya hai, to value abhi valuation comfort to nahi bacha hai company ke andar. But jo pehle se hold kar raha hai, company mein koi dikkat nahi, very strong business and looks very strong to me. Mujhe to bahut achha company lagta hai Arham. Of course, abhi ke liye I think valuations are not that great jitna pehle tha. So the good business but bad valuations. Yeah. Right. So that's on Arham. Okay. अगर आप पहले से बैठे हैं तो आई थिंक यू आर इन अ गुड पोजीशन, इट्स फाइन. अगर आप नहीं है तो अभी मैं पर्सनली इस प्राइस में खुद से एंटर नहीं करूंगा, बट बिजनेस मुझे अच्छा लगता है. ठीक है, कैनरा बैंक आई थिंक दे पोस्टेड गुड नंबर्स, प्रॉफिट तो काफी बढ़ा ही रहे लोग. नंबर दिसंबर में भी अच्छा नंबर पोस्ट किया है और ओवरऑल प्रॉफिट भी बहुत बढ़िया है. मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, बिजनेस में कोई दिक्कत नहीं, बिजनेस बहुत बढ़िया है इनका, लुक्स वेरी स्ट्रॉन्ग. ठीक है जामरुद भाई. Hello, am I audible? Yeah, please wait. Bolin Nipun bhai. Yeah, sir, there is one company like name is Remsen Industries. Haan, badi hai na Remsen. Sir, yes sir. Last Friday ko result aya, 50% appreciation hai uska jo profit ka. और उनका आपको जो अच्छा लगता है वैसा दो कंपनी के साथ में जो टाइप है जॉइंट वेंचर किया है उसका भी उन लोगों ने मेंशन किया है. एक डाइची करके है और दूसरा एक पुणे बेस्ड एक इंडिविजुअल पर्सन है जिसने कुछ पैटर्न समथिंग लिया है, तो उसके साथ में भी अच्छा टाइप करके कंपनी फॉर्म किया है ऑटोमेशन प्राइवेट लिमिटेड करके. राइट. तो अभी जस्ट ये फ्राइडे को ही उसका रिजल्ट आया था सर. तो और प्रेफर लास्ट टाइम तो जैसे मैंने बताया था आपको प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट भी हुआ था. अच्छा, बढ़िया कंपनी ना, मैं तो ट्रैक आप ही ने बोला था, ट्रैक तब से ट्रैक कर रहा हूं. अच्छी कंपनी. यस सर जस्ट टू इंटीमेट के फ्राइडे को आया, काफी अच्छा रिजल्ट भी आया. जो भी अच्छे स्टॉक्स अगर सॉवरेन कवर नहीं करते तो जो भी जिनके पास भी है वो बता सकते हैं. आई वुड बी हैप्पी टू कवर द स्टॉक्स. हमारा वही रहता है, जो लोग अच्छा काम करें दे शुड बी कवर्ड, दे शुड गेट रिकॉग्निशन. सो कोई ऐसी कंपनी है जो सॉवरेन में नहीं है बट आपको लगता है अच्छी कंपनी है तो आप सजेशन दे सकते हैं. ऑफ कोर्स हमारा अपना क्राइटेरिया रहता है, अगर हमें अच्छा नहीं लगेगा तो हम नहीं करेंगे. बट एनीवन कैन सजेस्ट. आई थिंक रेमसन इज अ गुड बिजनेस. आई डू वांट टू कवर इट. इट्स अ वेरी स्ट्रांग वन अकॉर्डिंग टू मी. आई वुड आल्सो लाइक टू सजेस्ट स्काई गोल्ड. इट हैज डन रियली वेल इन द पास्ट. स्काई गोल्ड मैंने बहुत बोला था टीम को कवर करने को. आई थिंक हमसे मिस हुआ था. हम करेंगे उसको कवर. अच्छा बिजनेस है, बहुत बड़े बिजनेस, वेरी नाइस बिजनेस. इट्स अ वेरी गुड वन. अभी तो कंसोलिडेशन में भी है. आई थिंक इट्स या अभी थोड़ा कंसोलिडेट करेगा बिकॉज़ इट हैज गिवन अ वेरी हेवी रन अप. बट आई थिंक लुक्स वेरी वेरी स्ट्रांग बिजनेस है डेफिनेटली. बोलिए सौरभ भाई. हाय आदित्य जी. हाँ जी बोलिए. सर मैंने आपका सोवरेन का फुल टाइम जो सब्सक्रिप्शन है वो 2 महीने पहले लिया है. काफी मैं सेटिस्फाइड हूँ सर. मेरा एक क्वेश्चन जो है, अभी जो रिसेंटली जो बॉन दादा जो है वो अभी काफी रनअप हुआ, तो उसका मेन रीजन ये था कि उन्होंने अपना बिजनेस मीटिंग किया था, कोई सीए नाम या मुझे याद नहीं है, उनके साथ मीटिंग किया था. फिर उन्होंने अपडेट डाला और जैसे ही उन्होंने अपडेट डाला उसके बाद वो अराउंड 450 का था और फिर वो इतना रनअप हुआ तो 882 हो गया. तो सर उन्होंने मीटिंग किया था 16 जनवरी अराउंड किया था. और जो कुछ भी मीटिंग हुआ था क्वेश्चन आंसर उन्होंने अपडेट किया 17 जनवरी को रात को उसके अराउंड अपडेट किया. तो अभी 16 जनवरी को उनके जिसके साथ भी मीटिंग किया
तो उनको तो पूरा बिजनेस का आइडिया हो गया, और उन्होंने तो हाँ 2 दिन में माल उठा लिया होगा, पूरा स्टॉक और शेयर हाँ उठा लिया होगा। हाँ तो सर ये इनसाइडर ट्रेडिंग जैसा नहीं होगा? अभी जैसे जो हमारे जैसे रिटेलर इन्वेस्टर है, उनको तो मालूम ही नहीं होगा कि बिजनेस में क्या हो रहा है, क्या स्टॉक। जब तक वो रिजल्ट डिक्लेयर ना हो तब तक को हमको आइडिया ना हो। मगर ये जो मीटिंग्स होती है इनकी, तो वो मीटिंग में उनको तो आइडिया आ जाता है कि ये कंपनी अच्छा कर रही है, तो वो स्टॉक उठा लेते हैं। फिर वो जैसे ही न्यूज़ बाहर पड़े तो वो स्टॉक है 450 से कंटिन्यूअस रैली मतलब होके 82 हो गया। तो सर सी ये उसमें इनसाइडर ट्रेडिंग का मामला इसमें नहीं आता सर? सी इसमें दादा जो मीटिंग होती है राइट, हम भी करते हैं राइट, तो मीटिंग में टेक्निकली आप कोई भी ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं पूछ सकते जो प्राइस सेंसिटिव है, वो ना किसी को पूछना चाहिए ना ही कंपनी को बताना चाहिए। सेबी की गाइडलाइन के हिसाब से आपको सिर्फ कंपनी क्या करती है आप ये सवाल पूछ सकते हो, इसमें प्रमोटर को कोई दिक्कत नहीं है और ये सवाल सेबी के हिसाब से भी कोई दिक्कत नहीं है। टिपिकली मटेरियल इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं होता है, हम खुद भी इंश्योर करते हैं कि हम मतलब कि क्लियरली बोला जाता है लोगों को कि भाई कुछ भी ऐसा संभल के बोलिए, कुछ भी अगर आपको लग रहा है कठिन सवाल है तो मत पूछ, मत इसका आंसर दीजिए। नॉर्मली इन मीटिंग्स में नहीं होता। हैविंग सेड दैट मुझे मालूम है कभी कभार इनमें कोई कोई बड़ा इन्वेस्टर जाएगा उसको पूरा प्लान बता दिया जाता है, ऐसा होता है काफ़ी बारी। तो थोड़ा सा देखिए वो रहता है, थोड़ा सा इनको एडवांटेज रहता है बट ज़्यादा एडवांटेज नहीं रहता है। अगर आप बॉन्ड डाटा देखें, हम भी तो बहुत टाइम से कवर कर ही रहे हैं राइट, क्योंकि जब से सस्ता भी था तब से हम कवर कर रहे हैं, तो हाँ, थोड़ा एडवांटेज रहता है मुझे लगता है जो एचना इन्वेस्टर होता है बट ज़्यादा नहीं रहता है। तो मगर इट इज़ सर नॉट इन्होंने मतलब तो अपने सेल्स के फिगर्स ही वो बता दिए थे कि हम दिसंबर तक इतने कर रहे हैं, इतना हो रहा है हमारा सेल्स अचीव। तो वो एक थोड़ा इनसाइडर जैसा हो जाता है ना फिर वहाँ पे। बट ज्यादा मत सोच, देखिए मुझे नहीं लगता 1-2 दिन इन्फॉर्मेशन पहले ऊपर नीचे होने से कोई फर्क पड़ता है किसी को, तो मुझे वही लगता है कि लॉन्ग रन में ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। कंपनियां बहुत है मतलब कंपनी की कमी नहीं है ना, एक भाग गया दूसरी मिल जाएगी, तो ज्यादा सोचना नहीं चाहिए। आई थिंक इट्स फाइन, एक आध दिन का एडवांटेज मिल रहा है कोई लेने दो, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने तो खुद ही अगर आप देखें राइट, मैं तो पूरा इन्वेस्टिंग बिना प्रमोटर से मिले करता हूँ और तब भी पैसा बनाता हूँ राइट, तो बन जाता है पैसा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, एक आध दिन का एडवांटेज है आई एग्री, बट ठीक है वी कांट डू मच अबाउट इट। हाँ, और सर इसमें फिर आपका क्या व्यूज है? अभी अभी करंटली 725 है, तो अभी ओवर वैल्यू लग रहा है कि क्या व्यूज है आपका सर इस पे, बॉन्ड दादा पे? बॉन्डाडा अभी वैल्यूएशन अच्छे नहीं है, बॉन्डाडा लेना चाहिए था 200, 300, 400 के आसपास, अभी वैल्यूएशन अच्छे नहीं है अकॉर्डिंग टू मी। और सर एक वन व्यू ऑन साल टेली। सी साटली अच्छी कंपनी है, नंबर उनके काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आई थिंक वो भी स्टॉक स्टॉक पर भाग गया, वैल्यूएशन चेक करना पड़ेगा। इफ आई लुक एट द वैल्यूएशन राइट, अगेन वैल्यूएशन हायर साइड पर ही है उसमें भी, इफ आई लुक एट द वैल्यूएशन 390। हाँ हाँ तो वही वैल्यूएशन उसमें भी हायर साइड पे ही है, तो वही है ये सब स्टॉक भाग गए हैं, सब में वैल्यूएशन कंफर्ट बचा नहीं है खास, तो ये बॉन्डाडा भाग गया है, साटेली भाग गया है, अभी ये कंसोलिडेट करना चाहिए मेरे हिसाब से। ओके सर, ओके सर, थैंक यू वेरी मच सर। जब भी स्टॉक इतनी बड़ी रैली देते हैं ना फिर वो कंसोलिडेशन में जाते थोड़े हाँ यस यस से। सर, मैं भी 850 अराउंड बोन दादा में निकल गया था। हाँ तो अभी मैं फिर सोच रहा था कि फिर अभी ये इट्स अ बेटर अपॉर्चुनिटी टू एंटर अगेन और नॉट, इसलिए क्योंकि उसका ऑर्डर बुक उसके पास मेरे ख्याल से नेक्स्ट उन्होंने जो बिजनेस अपडेट डाला था उसके हिसाब से उनके पास मोर देन 1500 करोड़ का ऑर्डर बुक है अभी भी। करेक्ट करेक्ट हाँ, करेक्ट तो फॉरवर्ड पी के हिसाब से मैं देख रहा था कि वो वैल्यूएशन सही है कि नहीं है। सी लॉन्ग रन में तो बढ़िया बिजनेस है, अगर आप डीप प्रॉफिट में बैठे थे तो आप बैठ सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, तो मुझे लॉन्ग रन में हिसाब से तो बढ़िया बिजनेस लगता है। अभी ऑब्वियसली फ्रेश एंट्री ट्रिकी क्योंकि वैल्यूएशन खराब है काफी। ओके सर, ओके, थैंक यू सर। थैंक यू। हेलो, हाँ जी बोलिए। हाय आदित्य, मैं ऑडिबल? हाँ बोलिए बोलिए प्रखर भाई, हाँ यूर ऑडिबल। सो आदित्य, एक्चुअली आई हैव क्वेश्चन ऑन फोर स्टॉक्स। फर्स्ट ऑफ देम इज विसाका इंडस्ट्रीज, सेकंड इज एसएमएस फार्मास्यूटिकल्स, थर्ड इज जेंसोल इंजीनियरिंग एंड फोर्थ इज पैसालो डिजिटल। या सो फॉर विसाका इंडस्ट्रीज माई क्वेरीज की दे हैव लॉन्च्ड अ सर्टेन टाइप ऑफ अ सोलर पैनल एंड बाय द नेम ऑफ एटम, आई होप यू हर्ड अबाउट इट। राइट राइट या सो दे हैव गॉट पेटेंट इन मल्टीपल कंट्रीज एंड इट इज अ यूनिक प्रोडक्ट। डू यू थिंक इट इज गोइंग टू add some value because in their investor presentation what I've observed is slowly and steadily their order book for this is increasing, the demand is also increasing along with their core business. So what is See, your view on that stuff?
इनका ये प्रॉपर साइक्लिकल है इसका, ठीक है, एटम बिजनेस अलग हुआ, मुझे इसका शेयर नहीं पता इनका, बट इनके प्रॉफिट गिर रहे हैं और वैल्यूएशन बहुत ही खराब है, तो नॉट अ बिग फैन राइट नाउ, प्लस प्रॉफिट गिर रहा है, आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ द बिजनेस. ओके, एंड फॉर एसएमएस फार्मास्यूटिकल्स व्हाट विल बी योर व्यू? ही एसएमएस फार्मा वैल्यूएशन आर वेरी डिफरेंट एंड प्रॉफिट्स आर आल्सो ग्रोइंग. हां हां, लास्ट एक साल में तो ग्रो किया ही है, एंड इफ आई लुक एट द एसेट बेस वो भी थोड़ा ग्रो कर रहा है. इसके लिए जेंसोल इंजीनियरिंग के लिए अभी दे हैव स्टार्टेड टू से कि दे आर वेंचरिंग इनटू ईवी बिजनेस, राइट? हेलो, ईवी मैन्युफैक्चरिंग. टाटा है, ह्युंडई है, एंड अगर आप ह्युंडई को भी देखें, ह्युंडई इज ऑल्सो ट्राइंग टू लॉन्च एन आईपीओ, दे आर प्लानिंग अ मेगा $3 billion आईपीओ इन द इंडियन स्टॉक मार्केट. सो वॉट डू यू थिंक, विल दे बी एबल टू कम्पीट विद देम, कम्पीट विद द पीपल हु आर ऑलरेडी प्रेजेंट इन द मार्केट? Right. मुझे तो जेंसोल पर्सनली अच्छा लगता है. आई थिंक द प्रमोटर इज वेरी स्मार्ट एंड दे हैव डन वेल, प्लस सोलर बिजनेस भी काफी स्ट्रांग है, तो मुझे तो पर्सनली अच्छा कंपनी लगता है, मैं पर्सनली इन्वेस्टेड हूं. अब ईवी कैसा रिस्पॉन्स होगा वो तो देखना पड़ेगा, बट मुझे अच्छा बिजनेस लगता है. बेसिकली देखिए, हर बिजनेस में होता है कि जो ओल्ड प्लेयर्स होते हैं, दे नेवर लाइक अ न्यू एंट्रेंट, राइट? राइट. सो यहां पे ऐसा हो सकता है कि दे माइट फेस सर्टेन इश्यूज, लाइक ईवी में तो देखिए इतने सारे इनकंपेंट्स हैं, वो तो फ्रैगमेंटेड मार्केट में, मोनोपोली मार्केट तो है नहीं कि एक बंदा रिएक्ट करेगा, वो फ्रैगमेंटेड मार्केट है, उसमें कोई कॉम्पिटिटिव रिएक्शन इतना तो आएगा नहीं. तो नहीं, आइडियली तो नहीं आना चाहिए, बट जैसे ओल्ड प्लेयर्स है, टाटा है, मारुति है, ह्युंडई भी आ रहा है, काफी स्ट्रॉन्गली आ रहा है ह्युंडई भी, और आ चुका है. सो वो उसमें मार्केट शेयर लेना है तो किसी और से लेना, मतलब कोई ऐसा बहुत वो तो देखेंगे क्या होता है, बट प्रमोटर बिकॉज अब जैसे देखिए ओला था, ओला के केस में क्या था कि टू व्हीलर्स में नहीं था कोई इस टाइम, सो ओला एक्टेड फास्ट एंड दे हैव कैप्चर्ड इट. लेकिन यहाँ फोर प्लेयर मार्केट में तो ऑलरेडी लोग हैं, बट मार्केट ग्रो विद पेस से कर रहा है ना. सी क्या होता है कि ग्रो कर रहा है. हाँ बोलिए ना, बोलिए. आई कैन ऐड अप टू दिस इफ यू वांट. बोलिए बोलिए. हाँ, सो मतलब आप देखो, इंडिया के अभी भी ईवी की मार्केट 3 billion है और चाइना की 100 billion है, तो स्पेस मूव करने के लिए बहुत ज्यादा है. सो आई डोंट थिंक सो, मतलब ऐसी कम से कम 50 कंपनियां भी और आ सकती हैं. आदित्य जी, मैं क्विकली एक क्वेश्चन पूछना चाह रहा हूँ. आपने भी कोई ऐसी कंपनी कवर की है जो हाइड्रोजन इंजन पे काम कर रही हो? रीजन बीइंग मतलब ईवी थीम से थोड़ा चेंज हो रहा है हाइड्रोजन इंजन की तरफ, और एक और है कि अभी रिसेंटली रेलवे मिनिस्टर ने स्टेटमेंट दिया था कि 25% ऑफ द रेलवेज विल बी हाइड्रोजन इंजन रनिंग. सो उस पे कोई कंपनी या थीम कोई आप ऐसे कर रहे हो? कुछ पता चलेगा तो आई लेती हूं, बट अभी तो आई डोंट रिमेंबर. And on Paisa Loo Digital, I think it's a very strong business. Profits constantly बढ़ा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया business है. I think हम भी cover कर लेंगे, अच्छा business है, बढ़िया business है. अच्छा, मतलब आप लोग भी consider कर सकते हैं इसको cover करने. हाँ, अच्छा business लगता है मुझे, अच्छा business है. Thank you आदित्य. Thank you. So last question, I'll end the space after that. हाँ, last question, whoever wants to go next. Last couple of questions. सर, अभी जो बोन दादा के बारे में सर हमने डिस्कस किया ना सर, उसका एक मैं ये जानना चाहता था कि जो सर इन्वेस्टर मीटिंग होती है, तो
तो उसका सेबी का कोई रेगुलेशन होता है कि जैसे अभी बजेलिक का 17 जनवरी को हुआ था इन्वेस्टर मीट, तो उन्होंने उनका जो इन्वेस्टर मीट हुआ उसका कहीं पे भी पब्लिश नहीं हुआ है, तो क्या हुआ उनकी बातचीत? और जो बॉन्ड दादा में हुआ तो उन्होंने पूरा पब्लिश किया था, तो सर उसका कोई मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है कि पब्लिश करना है कि नहीं करना है कि कुछ? वो सिर्फ एक उस पे छोटा सा व्यू लेना चाहता था आपका। नहीं नहीं होता वो मीटिंग, आपको ये बताने क्या मीटिंग कर रहे हैं? हेलो, हाँ सर, हाँ सर, हेलो, हाँ। तो मतलब आपको बस इतना बताना था क्या मीटिंग कर रहे हैं, और आपको उसमें कोई नॉन पब्लिक इन्फॉर्मेशन नहीं देना होता है। आप क्या बात करते हैं, I don't think इसका कोई रिक्वायरमेंट है, आप नहीं पब्लिक, आपकी मर्जी, आपको करना है आप करिए, नहीं करना नहीं करिए। ओके सर, थैंक यू, थैंक यू। या कोई है स्पीकर पैनल में जिसने क्वेश्चन नहीं पूछा तो पूछ सकते हैं? एलसाइल इंडस्ट्रीज, हेलो आदित्य सर, हेलो, हाँ बोलिए बोलिए। सो अभी आपने थोड़ी देर पहले बोला था कि एसेट बेस अच्छा है, ये कहाँ से देख सकते हैं और उसका मतलब क्या है, मीनिंग क्या है? तो मैं ये चेक करता हूँ जब भी मेरे से कोई क्वेश्चन पूछता है कि कंपनी का जो फिक्स एसेट बेस है वो बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। कि कंपनी क्या होती है कि जैसे कंपनी जो जिसके पास जो गाड़ियाँ बनाती है, उसका उसका एक गाड़ी का प्लांट है। अब जब वो दूसरी गाड़ी का प्लांट लगा रही होगी ना, तो उसका एसेट बेस बढ़ेगा। अब बढ़ने से पहले वो सीडब्ल्यूआईपी में दिखाई देगा, इसलिए बैलेंस शीट में दिखता है। तो बैलेंस शीट में अगर सीडब्ल्यूआईपी बहुत बड़ा है तो इसका मतलब है कि आगे रेवेन्यू अच्छा आ सकता है। तो जब भी मेरे कोई क्वेश्चन पूछता है कि कंपनी आपको कैसी लग रही है, मैं हमेशा उसका एसेट बेस देखता हूँ कि बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा है। बढ़ रहा है अच्छी बात है, और अगर सीडब्ल्यूआईपी में बहुत बड़ा नंबर पड़ा हुआ है तो फाइनली जब एसेट बेस में आएगा तो रेवेन्यू बहुत बढ़ेगा। तो मैं ये चेक करता हूँ अच्छा कि बैलेंस शीट में दिख जाता है फिक्स्ड एसेट और सीडब्ल्यूआईपी में। ओके, सीडब्ल्यूआईपी में थोड़ा अमाउंट बढ़ने के बाद वो एसेट में ऐड हो जाता है। अगर आपका फिक्स एसेट 20 करोड़ का है और सीडब्ल्यूआईपी 40 का है, okay. तो जब सीडब्ल्यूआईपी कंप्लीट हो जाएगा तो आपका फिक्स एसेट 60 करोड़ का हो जाएगा, 20 प्लस 40। ओके, राइट, समझ गए ना? हां, यस सर, हां, थैंक यू सर। ठीक है, ऑलराइट, थैंक्स एवरीवन, थैंक यू सो मच, आई एम रियली सॉरी दोज हु डिड नॉट गेट अ चांस टू स्पीक। आई विल ट्राई टू ऑर्गेनाइज अ स्पेस इन अ कपल ऑफ डेज एज वेल, एंड ऑफ कोर्स इन सम टाइम आई विल मेक दिस टेक्नोलॉजी इनसाइड सॉवरेन इटसेल्फ, and I will ensure that everyone has a limit so to ensure that everyone has a chance to ask the question a similar number of times. Really sorry for those who did not get a chance to speak. I'm doing my best, but I can't do much about it. Maybe 2-3 situation, really sorry from my side. All right, thanks everyone, thank you so much and goodbye.